Hi everyone. We will be starting in a while. We're just waiting for a few more people to join, so stay tuned.
Okay, guys, I guess we'll start. Armaghan, can you check, is there somebody waiting in the lobby? Can we start? Yes, we can start. There is nobody in the lobby. Okay. Okay, assalamu alaikum everyone. I hope all of you are doing great. Am I audible? Yes, we can hear you. Yes, you are, Aliza. Okay, so I hope all of you are doing great. And this is Aliza Faq. A lot of you know me, and for some of those who don't, I am an artist by passion and a business student in progress. Plus, I am the president of Events Club, and I warmly welcome you all in our graphic designing workshop today. And honestly speaking, I am so overwhelmed right now and very glad to see that so many people participated and you guys are here showing your interest. And you reached out to attend this workshop, which is very nice. So I'm really looking forward to having a very interactive and amazing session today. So starting off with the graphic designing. So, you know, it's so much more than just visual compositions. It is a medium to communicate ideas, to solve problems, and one's way of perceiving the world. Aap dunya ko kis nazariye se dekhte hain, and dunya aapko kis nazariye se dekhti hai. It's a very strong way of communication when it's done through graphics. And we are gathered here not to just attend a boring workshop, but to share those ideas, those perspectives and imagination with this mode of art. So our presenters will try their best to share their knowledge and experiences so that you get to learn what's this deal all about. And all of you, especially the people who are part of our graphics team as well, Events Club Ki, are highly encouraged to participate and share your experiences as well as we proceed. So without further ado, let me get you through the names of our team members and who will be taking you through this journey of several types of graphic designs, each with their own area of specializations, to ensure that you can acquire those specific set of skills and design techniques, jo ke unka area of expertise hai. So I hope sab cheezein acche se ho jayengi. Is there somebody waiting in the lobby? No, carry on. Okay. So, firstly, this is me. I will be walking you guys through a brief intro of why graphic designing is important and plus the three core elements and jinko main golden rules kehti hu, I guess, jo aap logon ko bahut zaruri hai aane if you want to become a graphic designer or if you're trying to flourish your way through this field. Then Mahnoor Umar, she's our senior coordinator of graphics in our events club, and she will be walking you through an app that is called Canva. And bahut sare logon ne suna hoga is bare mein, and I think it's a super tool. Like, itni amazing app hai. If you want to save time, if you want to develop stuff, like itne sare templates and itne sare ideas given hote hain with that app. So if you're a beginner, if you're an expert, if you're a professional, there's no boundaries to use that app. And Mahnoor ko already bahut expertise hai us app mein, so inshallah wo aapko bahut acha explain karengi and she'll show you how to get the most out of that one app. Moving forward towards Armaghan, he is our team lead of graphics. Inhone kafi arse se bahut acha kaam kiya hai graphics ki field mein. Plus, he is going to walk you through the traditional way, which is the traditional softwares, jo ke hamare liye aksar it's a hall of moment ke jab ye cheez hoti ki humne wo softwares use karne hai, time lag jayega, and maybe beginners ke liye to mushkil bhi ho jata hai kafi. But Armaghan is a pro, so I hope ke he's gonna walk you through really nice. And Ibrahim, he's also our coordinator, senior coordinator, events club, and this is our whole team of graphics. And Ibrahim apna experience share karenge over the years ki unhone events club ke saath graphics team mein kitna time guzara, unhone apna kya experience kiya with the club as well as in this particular field of graphics design. So this is how we'll be proceeding. So let's move towards a question. So why is graphic designing so important? It actually is important, but there's a question I want to ask you all, and I want you all to answer me as well. Ke design kya hota hai and design kitna important hai? So you guys can raise your hands, and Armaghan, you can randomly unmute the people so that they can let me know
कि डिज़ाइन क्या चीज़ है, वो इतनी इम्पोर्टेंट क्यों है. I guess सबका ही रोज है. No, I want to see if there are any hands raised. No, there are no hands raised. Why? Okay, we got one. There is. I actually want to see more than five. Like, okay, how we got one. Do I have? You have 53. Yeah, Rosa rakhi energy down is okay. Yeah, workshop attend kar rahe ho. Okay, we got two hand raises. Okay, I want more than five. It's a very simple question. आप लोगों का अपना perspective हो सकता है इसको लेने का design. And as आप लोग attend कर रहे हैं graphic designing की workshop, तो एक design का तो एक specific idea हर किसी को होता ही है. तो okay, unmute 149. गायब हो गया, हाथ ही गायब हो गया. अरे ये एक और हाथ खड़ा है. 110 को अनम्यूट करें. ओके, उनका भी हाथ गायब हो गया. नो, उनका नहीं गायब हुआ, उनका भी इशू हो रहा. अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही मेरी? जी जी आ रही है. इंट्रोड्यूस योरसेल्फ एंड देन आंसर द क्वेश्चन. माय नेम इज सैयद कमाल हुसैन शाह फ्रॉम इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट, सेकंड सेमेस्टर. तो डिज़ाइन का मतलब ये होता है ना कि आप जब कोई भी ऐसे, फॉर एग्जांपल आप कोई भी वेबसाइट बना रहे हैं, तो उसका डिज़ाइन कैसा है, लाइक ताकि वो जो आपका बायर है उसको वो अट्रैक्ट करे और जो व्यूअर है उसको भी अट्रैक्ट करे वो, ताकि काफ़ी लोग के वहाँ पे ट्रैफिक हो उस वेबसाइट के ऊपर. ट्रैफिक लाने के लिए उसका एक आउटलुक जो है वो बेहतरीन होना चाहिए. मैं भी ब्लॉगर हूँ, मेरी भी एक वेबसाइट है, तो इससे आइडिया है कि जितनी अच्छी आपकी आउटलुक होगी उतना ज्यादा आपको अच्छा उसका ट्रैफिक आपकी बढ़ेगी. वेरी ट्रू, दिस इज व्हाट आई वांटेड टू हियर. समबडी एल्स वांट्स टू ऐड समथिंग? डिजाइन आपकी नजर में क्या है? जरूरी नहीं है, इन्होंने जो बात की वो बहुत प्रोफेशनल, बहुत लाइक मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल ठीक ही है, बट एक लेमैन की टर्म्स में डिजाइन क्या होता है? रोजा लग रहा है सबको. लेट्स कंटिन्यू. सो डिज़ाइन बेसिकली जो हमें अभी हमारे 110 पार्टिसिपेंट ने बताया, सॉरी आई फॉरगॉट योर नेम. सो डिज़ाइन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड योर ग्राफिक डिज़ाइनिंग इज मोर देन जस्ट एस्थेटिक्स. यू नो इट्स अ फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन बिटवीन यू एंड योर ऑडियंस. लाइक आप क्या डिलीवर कर रहे हैं, आप क्या दिखाना चाह रहे हैं, वो चीज़ आपकी ऑडियंस किस तरीके से परसीव कर रही है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और अगर वहाँ पे गैप आ जाता है, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने बात की कि वेबसाइट रन करें, आप में से बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पे ब्लॉगर्स होंगे, इन्फ्लुएंसर्स होंगे, आप लोगों के पेजेस होंगे, यूट्यूब चैनल्स होंगे, वहाँ पे आप लोगों का मेन कंसर्न क्या होता है? लाइक्स आएं, कमेंट्स आएं, सब्सक्राइबर्स बढ़ें. तो वहाँ पे व्हाट डू यू नीड, व्हाट्स द कोर, द कॉन्टेंट. कॉन्टेंट के अंदर ग्राफिक इज द की, इट प्लेज अ वेरी वाइटल रोल. तो इस वजह से इम्पोर्टेंस तो बहुत ज़्यादा है. एंड इफ़ यू वांट टू लर्न समथिंग इन दिस फील्ड, यू नीड टू हैव अ स्ट्रॉन्ग ग्रिप ओवर सर्टेन एस्पेक्ट्स, जो हम फर्दर डिस्कस करेंगे. बट एक और चीज़ होती है, लोग कहते हैं फर्स्ट इंप्रेशंस आर द लास्ट इंप्रेशंस, एंड लास्टिंग इंप्रेशंस मैटर द मोस्ट. सो हाउ मेनी ऑफ यू स्टैंड बाय दैट? ये मुझे हैंड रेज करके बता दें. फर्स्ट इंप्रेशंस, लास्ट इंप्रेशंस एंड लास्ट इंप्रेशंस मैटर द मोस्ट, हाउ मेनी ऑफ यू स्टैंड बाय दैट? लेट मी सी. हाथ खड़ा करो यार, क्या कर रहे हो? आई सी फोर हैंड्स. ओके, हाउ मेनी पार्टिसिपेंट्स डू वी हैव? Okay. Oh, okay. They all agree. They all agree. All of them great. Agree. Great. No, not all. Almost. Of them. यार हमारे लिए पांच बंदे भी काफी हैं. नहीं बट we have more than 10 right now raising their hands. There is actually a whole psyche, एक पूरा वो एक वो है plan है इस चीज के पीछे. कितने हो गए हैं? Yes. 13 हो गए. अच्छा, a lot of them. सही हो गया.
अच्छा सो यार ये चीज़ तो, और जिन्होंने हाथ खड़ा नहीं किया, मतलब यार मैं यहाँ पे लोगों के फर्स्ट इंप्रेशन की क्या नहीं पूछ रही, मैं यहाँ पे ग्राफिक के रिलेटेड पूछ रही हूँ. व्हाई यू गाइस हेजिटेटिंग? आई मीन इट्स कॉमन सेंस, आपका फर्स्ट इंप्रेशन इज लास्ट इंप्रेशन व्हेन इट कम्स टू ग्राफिक्स. हम लोग कितने जल्दी क्रिटिसाइज करते हैं चीज़ों को. इंटरनेट पर मुझे कोई चीज़ पसंद नहीं आई, कोई लोगो पसंद नहीं आ रहा, कोई पोस्टर पसंद नहीं आ रहा, आई वुड बी द फर्स्ट वन टू गो एंड बैंग ऑन बैश ऑन इट, क्योंकि पसंद नहीं आया क्रिटिसाइज करेंगे. तो इस वजह से ऑब्वियसली फर्स्ट इंप्रेशन मैटर लॉट व्हेन इट कम्स टू द डिजाइन and what you're trying to portray. So you need to have that content that can last that impact. And hum khud bhi hamesha inhi, jis tarah maine pehle bola, we get attracted to nice designs, colors, ideas. But for that matter of fact, all of that is needed to be correctly put. Otherwise, it'll be a disaster. And us disaster ko prevent karne ke liye, there are three golden points that I stick by. And wo kya hai, wo hum dekhte hain. And I would also want to have a review on this as well, ki aap log kya samajhte hain, aisa hai ya aisa nahi hai. Pehli cheez hai, learn the art of creativity. Hand raise karke bata dein, ya agar baat karna chahte hain to hum unmute kar sakte hain. Mujhe bataye, how many of you think that learning the art of creativity is important? Is there anyone who wants to answer? And Magan, yaar, is pe check rakh lo, mera ye bar bar wo hota hai. Yeah, there are many hand raises. Great. 0033. There is no 033 hand raise. There is 053. 031. There is 033. 149. I just allowed 149 to unmute. So 149, you go on. It's pretty important, basically. In my opinion, creativity hogi to mere khayal aap design kar sakte ho. And honestly speaking, yeah, imagination, jisse aapko jo behtar cheez lag rahi hai, whatever you can build, like color scheme ho sakti hai, shape ho sakta hai, koi bhi cheez ho sakti hai jo aap create khud kar sakte ho, or you think the combination works together. My opinion, that's creativity. Aur aap just na better portray kar sakte, whatever it's inside your mind or whatever you think. Okay, that's a wonderful way to put it, one way. The other ways, there are a lot of other ways, so I want to hear other people speaking as well. 028 Hello. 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 क्रिएटिविटी बेसिकली है कि इन टर्म्स ऑफ द ग्राफिक्स. सो फॉर एग्जांपल आपके माइंड में कोई भी इमेजिनेशन आती है, आप उसको क्रिएट कर देते हैं, लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं. क्रिएटिविटी इन ग्राफिक्स है क्या, जिसके पीछे एक बैकअप कोई थॉट होती है, आप कुछ भी पेंसिल उठाएं उसको डिजाइन करना शुरू करते हैं, वो क्रिएटिविटी होती है. जी मैं पूछ रहा हूँ आप क्वेश्चन कर रहे हैं. अच्छा वो तो मैं आंसर करूंगी, अभी मैंने आपसे आज से काउंटर क्वेश्चन. वाओ नहीं, आई विल आंसर इट. आई जस्ट वांटेड टू गेट योर ओपिनियंस इन दैट, कि आप लोगों की नजर में क्रिएटिविटी क्या है. ठीक है, आई विल आंसर दैट. जस्ट अ सेकंड, एनीबडी एल्स लेफ्ट? 047 053, डू यू वांट टू ऐड समथिंग? महनूर, गो ऑन. 047. वेल, द आर्ट ऑफ क्रिएटिविटी इज बेसिकली जस्ट एक्सप्रेसिंग योरसेल्फ, एंड थ्रू एक्सप्रेशन ऑफ योर थॉट्स, योर आइडियाज, यू कैन कन्वे योर मैसेज रियली कन्वीनियंटली. ग्रेट, ओके. सो क्रिएटिविटी ना, कुछ लोगों का पर्सपेक्टिव ये होता है, इवन वन ऑफ माई टीम मेम्बर्स इज वेल, दे से कि क्रिएटिविटी इज नॉट इम्पॉर्टेंट इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ ग्राफिक डिजाइनर, एंड इट्स देयर पर्सपेक्टिव. ठीक है, ऑब्वियसली आपके पास एक स्किल है, आपको आती है, आप कर सकते हैं. बट मेरे ख्याल से क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इट्स जस्ट नॉट वन स्किल दैट ब्रिंग्स दैट क्रिएटिविटी आउट. क्रिएटिविटी इज अ सेट ऑफ स्किल्स, जिसके अंदर आपका सिर्फ एक वो मीन्स नहीं आता कि मुझे डिज़ाइन की सेंस है, उसके अंदर आता है आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग कितनी स्ट्रॉन्ग है, आपके इनोवेटिव पर्सपेक्टिव्स कितने स्ट्रॉन्ग है, आपका एक वो वे किस तरीके के आप ऑडियंस साइकी को किस तरीके से लेते हैं, एंड देन ब्रिंगिंग द क्रिएटिव आइडियाज आउट ऑफ इट. अगर मैं आपको एक पेपर और पेंसिल पकड़ा देती हूँ एंड आई से कि ड्रॉ समथिंग, तो आर्ट ऑफ क्रिएटिविटी ये है कि अगर आपको नहीं भी आता, यू वॉन्ट बैक आउट, यू विल थिंक आउट ऑफ द बॉक्स, एंड दैट इज समथिंग जो आपको ग्राफिक डिजाइनिंग में भी रिक्वायर्ड है. दैट माइट बी यू आर अनएबल टू डिस्टिंग्विश बिटवीन व्हाट द ऑडियंस वांट एंड व्हाट यू वांट, बट एट द एंड ऑफ द डे आप कोई ना कोई जुगाड़ लगा लेंगे. सो दैट इज समथिंग
where the art of creativity lies. And then creativity kills the competition as well, because everybody's thinking out of the box. You get a lot of different ideas, and different ideas aayenge, innovation aayegi, and market mein demand badhegi. So this is something that how it's totally related, interlinked. Then second point is use your basic sense and deliver. Basic sense har bande ke paas hoti hai, kisi ki 120 ki speed pe hoti hai, kisi ki 60 to 80 ke darmiyan hoti hai, but still it requires room for improvement. Agar basic sense hai bhi, you will know ki agar aapko ek simple page pakda diya and you have to attach a logo, some of them are going to attach it on the top, some of them are going to attach it at the end, kuch beech mein laga denge, but there is an idea behind it. So that is where the basic sense plays the role, color scheme, anything. And then third is innovate and create, which is related to the upper two points. Ke aap innovate karein, aap create karein, jo aapke zehen mein aa raha hai, wo karein, play with the things. Don't back out. So this is what I wanted to tell. And life is a continuous learning process. I think there's nothing more amazing than sharing experiences and knowledge through every phase, despite the fact that if you're a professional or you're striving for your aims, or even if you're doing stuff out of passion like me. So I won't say that I'm an expert or a professional, but yet I've seen a lot of people who are experts, professionals, but unki basic sense na lack karti hai bahut zyada. So this is how we should keep on learning. And then I would say interest and effort, at the end of the day, it reflects. So when you're directly engaged in something, to wo cheez bhi hamesha nazar aati hai. And I would want you to learn, keep on learning, keep on experiencing. And baki, I'll hand it over to my team to get to the real business now, which is to get you guys experienced with what Canva is and what the traditional methods, and further they'll explain much better. So I will be handing it over to Mahnoor now, and wo aapko better explain karengi in terms of what are the basic tools and strategies in graphic designing. So over to you, Mahnoor. So hi guys, this is Mahnoor, and I'm going to teach you guys some basic graphic designing skills. Am I audible, Eliza? Yes, you are. Okay, great. So this is actually the most requested workshop we had to organize. So I hope you guys learned something out of it. So a little background about me. I am a self-taught graphic designer, and I have made several posters and I've designed many certificates. So speaking from my experience, if you want to learn designing, you need to be very patient, because sara kaam trial and error ki basis pe hota hai, and designing aise nahi ho sakti ki you just choose the template and write all the information in it. So you need to set the colors, you have to ensure that the text or the information you're adding really stands out. So I'm going to teach you guys some basic skills, which you can use it for your university projects or any kind of posters or certificates you want to make. And I hope you all are listening, especially the graphics team of Events Club, because I really want you all to focus. So before I start off with Canva, I want to guide you all on the importance of colors and how we can basically mix and match within the design. So I'm going to screen share. Let me know in the chat box if it's visible or if it gets stuck in between. So I hope it's visible. Yeah, it's showing. Okay, great. So why do we need color in life? I mean, wo black and white movies ka zamana bhi to koi bura nahi tha. But then again, colors give you a totally different vibe. I mean, I cannot imagine life without colors. There are so many colors and there are so many shades still yet to explore, and they play a vital role in the designing industry. It can draw your eye to an image. It can evoke a certain mood or emotion. It can also communicate something important without using words at all. So how do we know that which colors look good together and which ones don't? The answer is simple. It's color theory. Color theory can help you feel confident in many ways, in many different situations, whether you're choosing a color for your design or you're choosing your perfect outfit. So all it takes is a little insight, and you will be looking at the color in a whole new way. So there are a classic few do's and don'ts when it comes to color. For instance, have you ever seen colors that seem to vibrate? They're placed to next each other. So if you see, it hurts your eyes, don't they? So the solution is to tone it down a bit.
And there is a simple way to do that. Start with one color and try adjusting its lightness, its saturation, its darkness. Sometimes a little contrast is all your color needs. It looks a lot better now, doesn't it? So now readability. It's an important factor in your design. Your colors should also be legible. It means it should be readable. It should be subtle. It should be easy to on your eyes. Sometimes that means not using colors, at least not in every detail. Too much color can also overcrowd the picture. So use neutral colors like black, white, gray, and it can help you balance your designs. So when you use color, like in this one, it really stands out. Every color sends a message. It's important to consider the tone of your project and choose a color palette accordingly. For example, bright colors tend to have a fun and modern vibe, but the colors which are light, they often give a very business professional look. So if you're making a professional presentation, you can use these light colors. It all depends on the context you're working on. You can think of ideas and make your own color palette and take inspiration from paintings or any advertisements you see. So look at what kind of combination they're using. You can even use web resource or browse some color palettes to generate your own design. So focus on the colors because it looks interesting when you use it in your work. So all you need is to keep experimenting and remember what you learned about the color theory. So now I'm going to show you guys how to practically apply this theory on Canva. So the first step is to choose what kind of design you're looking for. If you're working for a certificate, you can type in certificates and you're going to get many options here. You can choose accordingly. Right now, I'm going to make a poster in front of you guys. So the theme that I chose is Arts and Crafts Workshop. So I'm going to choose a template that has more graphics in it and less content. Just for explanation, if you're choosing a template like this, you need more content. So if agar aap log ke paas content zyada hai likhne ko, to choose something like this and you will have less graphics but more content and it's going to be more visible. But right now we're going to choose something that has more graphics and less content. Let's go with this one. All right. So firstly, I'm going to give you an overview of Canva. These are the templates, then you can search and you can also switch. These are, you can upload the pictures if you've saved any from Google. You can search for more pictures, Canva has options. For the elements, you can add illustrations, you can add stickers, you can even add shapes or frames. If you're working on ID cards, I would suggest you guys to use these. There are different shapes and sizes for you to add in. There are stickers and these are the charts. You can use them from your presentations or for any business professional look. The grids are there for the collage and there are more gradients and graphics into it. We can also change the text. There are many options over here. We can add audio. I'm going to make an Instagram story for you guys so you can have an idea. We can also add in videos, add in backgrounds. We can search the background of what we're looking for. And we can make folders of the templates that we like. We can save them. So firstly, I'm going to start with the pictures. I'm going to add a picture of art since we're working on arts and craft. So let's choose something that is bright and colorful, something that is going to be catchy. Let's go with something like this. And we can add it in the background.
Now we'll move on to the text. I would like if we can choose something that really pops out. How about this one? We can write the title. And we can change the size of the text. And we can also change the font if we like. I would prefer this one. We can also edit. And delete one element. I'm going to delete this one. And let's place this one. So before that, let's change the color of this. You can always click on the picture and change the colors. We have bright colors in the background, so let's choose something that is going to pop out and it's going to make it more visible. Let's choose red. And if you want to make it lighter, there is a transparency option. Transparency can actually help you see the background. As you can see, it does not compromise the background, and it's also showing you, it's also giving you a blending look. So it blends in well, as you can see, and it's giving a very modern and professional look. If we can choose blue over here, let's go with the text. Let's choose this one. We can always change the color of the text. And we also have many options like effects. We can choose it to be neon. You have to see, you have to keep on experimenting what goes well. It has shadows and something that is going to lift it. This one looks better. You always have to see if it's going to look engaging, if it's going to interact more people. Okay, so now that I'm done with the art element, as I've added in the background, so now I'm going to add an element that has the craft. So let's search origami. There are a few illustrations over here. Let's add something like this. Now you have to see which colors you want to choose. You can always change the colors of the illustrations. If we're going to choose red, it really pops out, because if I choose blue, it's going to blend in and it's not going to look good. So I have to choose something that is visible. And we can always rotate it. This looks nice. So now let's see a professional text in which I can write the date and the timing. Let's write events club over here. And we can write the timings. And place it somewhere where it is visible and it doesn't overcrowd the picture. So I think it looks good here. All right, so now there is one more thing missing. Do you guys have any idea what's missing? Type it in the chat box and Abdullah can let me know. Do we have a response, Abdullah? Logo. There is a response. Yes, the logo is missing. So if we're adding the events club logo, let's see where it goes well. If you're going to place it over here, it overcrowds. So we have to ensure that doesn't happen. If we place it over here, it's not suiting well.
because the background is getting very dark. So how about we place it over here? Yes, this looks nice. And if you're adding one more logo, so you have to ensure that the alignment of the logos you're adding is right, because it doesn't look, because it shouldn't overcrowd the picture. So if you're placing this over here, we have to ensure it's visible. So I'm going to zoom in for you guys so you can see if it's visible. See, the logo is not blurred and every element of the logo is visible. So this is how it's done. We're done with this poster. Now I'm going to make one more Instagram story for you guys. Let's see how we can do with that. We have more options when we click here. So let's choose a minimalist design. How about we make something related to travel? All right. So let's go with, now in this Instagram story, we can add a video, as you can see here. Let's add something related to travel. You can always edit the part you want to add. And guys, for this one, I want all of you to keep raising your hands to give your suggestions while she's doing it. Yeah, if you want to. Yeah, if you guys want me to change text, you want me to add in any color, let me know. So now that the video is added, I can add the text. Let's do it over here. Let's make it a trip to Jarna Island. How many of you guys have been to Jarna Island? Type it in the chat box if you have. It's an amazing place to be. Let's change the color of this line. Something that pops out. Maybe yellow. Let's see. Yes. Now I'm going to add the elements. Let's add something related to travel. How about these? Something like Polaroids. And since we're adding a video of snorkeling, so let's add an element of snorkeling. You guys can see here, there are so many options. This one looks great. Let's choose this one. We have to fill the picture, so we keep on adding illustrations or something. You don't have to overcrowd the picture, but you also have to fill in the spaces so it doesn't look that bad or boring. All right, what's left? Since it's a video, you can also add audio in it. So what I'm going to do is choose an audio that works best for this video. Maybe this one. You have to keep on experimenting and see which one suits well. I think this one looks nice. And you can always agar beech mein se video dalni hai, you audio dalni hai, you can do that. Let me turn it on the volume. Maybe you want to add it from here. You can listen to the audio. So I'm going to add it from here. I know we cannot hear the audio. You not hear it? Okay, one second. Let me check. Can you hear it now? Yes. All right. So I'm going to do it again. So I was telling you guys that you can keep experimenting and you have to see which one looks better with your video. So if we go with this one. Or this one.
I think this one would look better. And you can always choose which section you want to add. So if we're adding this one, let's add another text to fill in the picture a little. Maybe something fun. Let's add and write travel. Okay. Yellow. Manur, yes? they are suggesting something to you, the participants. Yes, let me know. Okay, one second. Yeah, I'm going to add the logo. And let's do it. I think the scouting one is better. Okay, one second. Let me add in the logo and then I'm going to come on the... How about we place it over here? No. It's going to change the video. So let's tilt it a bit. And let's place it over here. The logo needs to be at a prominent position so it can look better. How about this? Okay, so about the audio, let's check that out. This one. You guys can see the video first and then you can decide which audio would look better. Manur, they want you to change the color of the background. Okay, let's do that. Manur 028 has a suggestion. 028, you may speak. Yes, go ahead. What if we put our logo along with the travel text? We can't add it over here because it's disrupting the video. Okay. Yeah. So for the background, we're going to add an element of water. Let's add this one. See, it blends in well. Something that is a blue color. And for the audio, you guys want to use this one? How many of you guys want that? Let's add another part of it. Manur, they're asking, yes. Can you add multiple audios? I can add what? Can you add multiple audios? No, you can add one audio at a time. Because we're adding one video over here. So with one video, you can add one audio. So let's go with this one. Maybe this part. All right. Do you guys think there's something else missing? Abdullah, let me know if they're writing anything. They are asking if we can add multiple audios. Nothing else. Yeah, you cannot do that. If you're adding more videos, I think then you can add more audios because you have to figure it out. Guys, raise your hands and give your suggestions. What do you think? I'm going to play it one last time so you can see if there is anything missing. Let's have the final look. Did we add the audio? Yes, we did. All right. This was the final look, and that is all from my side. I hope you guys liked it. If anyone wants to give any feedback, feel free to type it in the chat box. So now over to Ibrahim.
Ibrahim, are you there? Okay, I'm going to start. Okay, hello. Ibrahim, can you hear me? All right, main yes, very short rakhunga. All right, I'll keep it very short. Main sirf ye kahunga ke so how I started as a designer, it was just a hobby jo aap logon mein se bahut se logon ki sirf hobby hogi. To how I grew into a designer. To when I joined university, I joined events club aur it helped me grow. अब आप सोच रहे होंगे किस तरह देखो व्हेन यू जॉइन अ क्लब इन यूनिवर्सिटी तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यार उनको बहुत हाई लेवल का डिज़ाइनर चाहिए होगा या बहुत हाई लेवल का उनको आपका स्किल सेट चाहिए होगा. तो ये एक मिसकंसेप्शन है. तो मुझे हमें ये जो वर्कशॉप प्लान करने की ज़रूरत पड़ी वो इस वजह से पड़ी कि बहुत लोगों के माइंड में एम्बिग्यूटीज़ होती हैं कि यार क्लब्स में जाके आप लोगों से बहुत प्रोफेशनल काम किया जाता है, बहुत प्रोफेशनल डिमांड्स होती हैं. इस तरह नहीं है. क्लब्स को बिल्कुल बेसिक डिज़ाइन चाहिए होते हैं, बिल्कुल बेसिक पोस्टर्स चाहिए होते हैं और उनको ये चाहिए होता है कि बस वो सिंपल डिज़ाइन बनाए. तो हाउ इवेंट्स क्लब हेल्प मी ग्रो, जब आप क्लब ज्वाइन करते हैं आपके साथ और भी फेलोज होते हैं जो डिज़ाइनर्स होते हैं वो भी सीख रहे होते हैं, आपके सीनियर्स होते हैं जो आपके टीम लीड्स होते हैं और फिर आपके कोऑर्डिनेटर्स होते हैं. तो दे गिव यू फीडबैक ऑन योर डिज़ाइंस व्हिच इज़ वेरी प्रेशियस जब आप सीखना चाह रहे होते हैं. वो आपको आपकी गलतियां बताते हैं. तो इस वर्कशॉप का जो मेन मकसद है, हम आपको सिर्फ इतना इनेबल करना चाहते हैं कि आप कोई क्लब ज्वाइन कर सको, आप इवेंट्स क्लब ज्वाइन करो, आप कोई और क्लब ज्वाइन करो. आप क्लब ज्वाइन करके आप सिर्फ स्टार्ट ले सकते हैं एंड व्हेन यू टेक दैट स्टार्ट आप रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करते हैं तो फिर आप सीखते हैं, यू ग्रो विद देम. तो अभी हमने कैनवा का बिल्कुल बेसिक जो जिनको डिज़ाइनिंग नहीं आती और जो स्टार्ट करना चाहते हैं वो कैनवा का हमने बता दिया. अब इसके बाद अरमगान आके आपको फोटोशॉप का एक इन डेप्थ बताएगा, आपको वो एक पोस्टर डिज़ाइन करके बताएगा, वो आपको पूरी एक वर्क फ्लो दिखाएगा. सो इफ़ यू वॉन्ट टू स्टार्ट फोटोशॉप में तो आई वुड सजेस्ट कि जो भी डिज़ाइनिंग सीखना चाहता है वो फोटोशॉप स्टार्ट करके. यूट्यूब पे काउंटलेस ट्यूटोरियल्स होती हैं और हम आपको सिर्फ इतना स्टार्ट देना चाहते हैं कि आप फिर कल को कोई क्लब ज्वाइन कर सको, उसमें ग्रो कर सको. दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड. थैंक यू, गुड लक. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है सबके. दिस इज अरमगान जदून और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अभी तक बोर नहीं हुए होंगे, अभी भी जाग रहे होंगे, रोज़ा लग तो नहीं गया आप सबको. चलें, मैं ज़्यादा आप लोगों का टाइम नहीं लूँगा डिस्कशन पे. वी विल मूव ऑन के हम अपना डिज़ाइन कैसे स्टार्ट कर सकते हैं या मेरा वर्क फ्लो क्या है. आपका डिफरेंट वर्क फ्लो हो सकता है, यू ऑल कैन हैव योर डिज़ाइन सेंस. पर एक डिज़ाइन बनाने से पहले मैं दो चीज़ें एड्रेस करना चाहूँगा. सबसे पहले कि आप क्रिएटिव अगर नहीं हो ना तो आप ग्राफिक डिज़ाइनर बन सकते हो. जैसे कि स्टार्टिंग में लीजा ने आप सबसे पूछ ले रही थी कि डिज़ाइनर के लिए क्रिएटिव होना ज़रूरी है या नहीं है, तो इस टाइम पे भी मैं आप चलें ये भी मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ. आई विल जस्ट ड्रॉप अ पूल टू यू कि वहाँ पे मुझे आप बताएं कि कौन लोग हैं जो समझते हैं कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए सिर्फ डिज़ाइनिंग के लिए नहीं ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए आपका क्रिएटिव होना ज़रूरी है कि नहीं है. क्रिएटिविटी मैटर्स और एक्सपीरियंस. चलें, ये आपका मैंने पूल डाला, आप वहाँ पे वोटिंग करें. तब तक हम मूव ऑन करते हैं दूसरी चीज़ पे कि हम ये जो पोस्टर्स बना रहे हैं ये पोस्टर्स किस जॉनरा में या किस डिबेट के अंदर फॉल करते हैं. अब जब आप पोस्टर बनाते हैं आपको पता तो है आपने पोस्टर बनाना है, लेकिन अब पोस्टर आप क्यों बना रहे हैं. अब इसमें आ जाते हैं आपके दो डिबेट्स के पोस्टर आ जाता है रास्टर आर्ट और एक आर्ट होती है वेक्टराइजेशन. जब हम फोटोशॉप अब रास्टराइजेशन क्या होती है और वेक्टर आर्ट क्या होता है, जब आप कोई भी चीज़ डिजिटल जगह पे पोस्ट करना चाहें फेसबुक पे. जी जी 110 wants to say something. Hand raised up. या ओके, लेट मी सी. उनका उनको अनम्यूट करें ना, मैं उनका एड्रेस कर लेता हूँ.
Abdullah, unmute. He's so, unmuted. आप 253 को मैसेज करना. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. आपकी आवाज बहुत ज्यादा डिस्टॉर्ट हो रही है. मैं कहना चाह रहा हूँ कि ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए क्रिएटिविटी काफी जरूरी होती है और क्रिएटिविटी हर बंदे के अंदर होती है. ऐसा नहीं होता कि कोई बंदा लैक करो क्रिएटिविटी में. हर बंदे की क्रिएटिविटी का एक डिफरेंट एंगल होता है. बिल्कुल, आपके अंदर कोई ग्राफिक डिजाइनिंग करेगा अपने, वो एक पोस्टर में अपने पिक्चर में एक अलग एंगल शो कर रहा होगा. हो सकता है कि कुछ लोगों को वो पसंद आए ना आए, वो लोगों के ओपिनियंस होते हैं, वो डिफरेंट चीज होती है. मगर क्रिएटिविटी सब में लाई करती है और ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए वही सबसे अहम चीज है मेरी नजर में. आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अब मैं आपकी एक चीज कहना चाहूंगा. मैं अगर अपनी बात करूँ ना, मैं या फिर और भी काफी सारे लोग होंगे जिनको लगता होगा कि वो क्रिएटिव नहीं है. बहुत कम लोगों को पता चलता है कि वो क्रिएटिव हैं. लेकिन अब यहाँ पे एक चीज आ जाती है कि अब वो लोग जो ग्राफिक डिजाइनिंग करना चाहते हैं, वो समझते हैं कि यार अब मैं क्रिएटिव नहीं हूँ तो मैं ग्राफिक डिजाइनिंग कैसे स्टार्ट करूँ या मैं क्यों करूँ. तो वो एक एलिमेंट मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा कि एक्सपीरियंस आपका बहुत मैटर करता है अगर तो आप क्रिएटिव नहीं हो. अगर तो आप क्रिएटिव हो, वेल एंड गुड. कि आप क्रिएटिव अगर हो तो फिर तो आप कुछ भी कर सकते हो. आपको मैं सादा पेपर भी दे दूँ तो उस पर भी आप कुछ ना कुछ मुझे बना के दे दोगे क्योंकि आप क्रिएटिव हो. लेकिन अगर आप क्रिएटिव नहीं हो तो आप जब काम करते हो, वही बात है, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट. ट्रायल एंड एरर की गेम है सारी. तो आप इसको, ग्राफिक डिजाइनिंग को, क्रिएटिव ना भी हो तो भी आहिस्ता आहिस्ता लर्न कर सकते हैं. ये चीज़ मैं एड्रेस करना चाह रहा था आपके साथ. बिकॉज यस, 093 एक्सपीरियंस इज एवरीथिंग. एंड यस, 0110 एक्सपीरियंस पॉलिशेज अवर स्किल एंड इट डज नॉट, आई थिंक इट मैटर्स बिकॉज एक्सपीरियंस मेक्स यू ग्रो. एंड बिकॉज वंस अ मैन सेड के आप जब कोई काम करते हो और उसको छोड़ देते हो तो यू डोंट स्टार्ट फ्रॉम जीरो, यू स्टार्ट फ्रॉम एक्सपीरियंस. तो आई थिंक एक्सपीरियंस मैटर करता है. तो चलें, ये डिबेट लंबी होती जा रही है. Erdogan, 028 wants to say something. Yeah, sure. 028 को अनम्यूट करो. अच्छा, आई थिंक सो के एक्सपीरियंस इज मोर इंपॉर्टेंट क्रिएटिविटी, क्योंकि आपकी क्रिएटिविटी हो सकता है हर किसी के माइंड को क्लिक ना करे, लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस हो तो आपको पता होगा कि क्या चीज़ आपको कस्टमर को अट्रैक्ट करती है, क्या नहीं करती. आई थिंक एक्सपीरियंस इज मोर देन इंपॉर्टेंट देन क्रिएटिविटी. यस, यू आर राइट 028, आई एग्री विद यू. क्योंकि अब जब आप एक्सपीरियंस के साथ करते हो ना काम, आपको पता होता है कि ये चीज़ मैंने यहाँ पे लगाई है तो क्यों लगाई है और किस वजह से मैंने लगाई, क्योंकि उसके पीछे एक पूरी साइकी होती है. जब आप आर्टिस्टिक वे में करते हो तो हाँ ठीक है, वो चीज़ किसी को पसंद आती है किसी को नहीं आती है, पर अब वो भी एक सब्जेक्टिव मैटर है. यू आर द ग्राफिक डिजाइनर, यू डोंट हैव टू प्लीज एवरी टाइम द ऑडियंस, बट द ऑडियंस ओपिनियंस ऑलवेज मैटर. चलें आगे चलते हैं कि अब हम जो आर्ट डिज़ाइनिंग करने वाले हैं, हम आज करने वाले हैं रास्टर डिज़ाइनिंग, जो हम करते हैं डिजिटल पोस्टर्स के लिए. आज हम डिजिटल पोस्टर्स की पे बात करेंगे. जो वेक्टराइजेशन होती है वो हम बेसिकली यूज़ करते हैं जब हम प्रिंट के लिए चीज़ें बनाते हैं, जिस तरह कार्ड हो गए, लोगोज भी मोस्टली हम रास्टर में बनाते हैं, उसके लिए हम एडोब इलस्ट्रेटर यूज़ करते हैं. लेकिन आज हम फोटोशॉप पे काम करेंगे जो कि रास्टराइजेशन पे वर्क करता है. तो जब फोटोशॉप ओपन करेंगे तो आपके पास एक ऐसा लेआउट आ जाएगा. यहाँ पे आपके पास जो आपने प्रीवियसली वर्क किए होंगे अगर, तो यहाँ पे शो हो जाएंगे और आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, क्रिएट न्यू एंड ओपन. इन स्टार्ट ऑल यू रिक्वायर इज क्रिएटिविटी, एक्सपीरियंस कम्स अलॉन्ग द वे. यस, 1 2 3, यू आर राइट. स्टार्ट में आपको क्रिएटिविटी जरूरी होती है, एक्सपीरियंस साथ साथ आता है. तो काम करने से आएगा, स्टार्टिंग में ही आप हीरो तो नहीं बन सकते, जीरो से हीरो का सफर बहुत लंबा है. तो हम स्टार्ट करते हैं क्रिएट न्यू से. जब आप क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक स्मॉल सा आर्ट बोर्ड क्रिएट हो जाएगा. यहाँ से आपने अपना पिक्सल्स और रेजोल्यूशन ओपन करने हैं. जब अब यहाँ पे भी एक बहुत बड़ी डोमेन है कि आप किस एरिया के लिए पोस्टर्स बना रहे हैं. बेसिकली हम मोस्टली हम बनाते हैं इंस्टाग्राम के लिए या फेसबुक के लिए. और इंस्टाग्राम की रेशो जैसे कि आप सबको पता है 4:5 है, और 4:5 अब लैंडस्केप में भी हो सकती है, पोर्ट्रेट में भी हो सकती है. तो हम जो आपका पोस्टर होता है ना, वो स्टैंड आउट तब ज़्यादा करता है और आप उसमें डिटेल ज़्यादा देख सकते हो जब वो पोर्ट्रेट फॉर्म में होता है. जब हम लैंडस्केप में उसको तब रखते हैं जब हमारे पास डेटा बहुत ज़्यादा हो और हम उसको कवर करने की कोशिश ना करें. तो लेट्स जस्ट स्टिक टू पोर्ट्रेट फॉर्म और हम इसको 4:5 में बनाएंगे. अब यहाँ पे आ जाएगा कि हम उसको 4:5 में कैसे करें. सबसे पहले तो आपने यहाँ पे पिक्सल्स सेलेक्ट करने हैं और कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना. पिक्सल्स में आएंगे, आपने विड्थ देनी है 1080
और हाइट देनी है 13-15। ये चीज़ें आप घबराना नहीं आपने कि मुझे ये चीज़ें याद कैसे होंगी, अब मुझे अगर याद नहीं हो रही हैं तो मैं क्या करूं। तो स्टार्टिंग में आप एक दो दफ़ा गूगल करेंगे तो आपको ये चीज़ें गूगल करनी पड़ेंगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। अब मुझे याद है कि 1080x1350 मुझे 4:5 देगा। अब अगर तो मैं पोर्ट्रेट में बना रहा हूँ, मैं 1080x1350 रखूँगा तो ये मेरे पास इंस्टाग्राम रेशियो पोर्ट्रेट में आ गया। लेकिन अब मैं अगर चाहता हूँ लैंडस्केप में बना लूँ, यहाँ पे मैंने क्लिक किया, ये लैंडस्केप में ऑटोमेटिकली चला जाएगा। और अब हमने इसको रखना है RGB मोड में, क्योंकि CMYK जो होता है वो हमारे लिए प्रिंट में यूज़, हम प्रिंटिंग के लिए यूज़ करते हैं क्योंकि वो कलर्स डिफरेंट दिखते हैं, और RGB हम डिजिटल के लिए यूज़ करते हैं ताकि हमारे पास कलर्स बेहतर आएँ। तो हम इसको RGB मोड में रखेंगे। मैं एक पोल भी आपके लिए डाल देता हूँ, आप लोगों को क्या लगता है कि RGB इम्पॉर्टेंट होता है कलर्स के लिए या फिर CMYK होता है? अगर तो आप लोगों को नॉलेज है कि RGB और CMYK में क्या डिफरेंस है तो प्लीज़ इस पोल को चेक करें। डिफरेंस व्हाट मैटर्स, और साथ साथ अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करते जाएं कमेंट्स में, मैं पढ़ता जाता हूं और मैं देखता हूं कि आप लोग क्या कहना चाहेंगे। अच्छा, तो अभी मुझे ना एक इवेंट्स क्लब की तरफ से भी टास्क मिला हुआ है कि एक पोस्टर बनाना है, क्योंकि हमारा एक और इवेंट भी आ रहा है फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन के हवाले से, उसके लिए भी मुझे पोस्टर डिज़ाइन करने को मिला हुआ है। तो मैं आप लोगों के साथ मिल के वो पोस्टर डिज़ाइन करता हूं, तो आप लोग साथ साथ मुझे गाइड करेंगे क्योंकि वी आर जस्ट स्टूडेंट्स, टीचिंग स्टूडेंट्स, दो हमारे पास थोड़ा सा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होगा बट वी कैन ऑल्सो लर्न फ्रॉम यू, राइट? सो आते हैं यहाँ पे। अब हमारे पास जो मुझे डेटा मिला है वो मिला है ये। अब हम बना रहे हैं, हमारा एक कंपटीशन आ रहा है रमज़ान से रिलेटेड, स्पिरिट ऑफ रमज़ान पे फोटोग्राफी कंपटीशन। अब स्पिरिट ऑफ रमज़ान, सबसे पहले तो हम आएंगे बेस लाइन पे, हम एक बेस बना के ऊपर आएंगे कि हम एक पोस्टर को कैसे क्रिएट करते हैं। सबसे पहले आई हैव अ क्वेश्चन, कैन यू चेंज द रेशियोज आफ्टर द पोस्टर इज मेड इन फोटोशॉप? यस, आई विल एड्रेस दैट। यस, यू कैन चेंज द रेशियो, पर उसके लिए मैं आपको ये पोस्टर बनाने के बाद वो एक चीज एड्रेस करूंगा कि अगर आपको बाद में रेशियो चेंज करनी पड़ जाए उस डिजाइन की तो आप क्या करेंगे। तो प्लीज अगर आप माइंड ना करें तो उस टाइम तक स्टिक कर जाए पोस्टर्स के लिए। अच्छा, चले मूव ऑन करते हैं कि हम अब कलर्स क्या सेलेक्ट करें। तो हमारे पास थीम है रमज़ान की, रमज़ान के कलर्स होते हैं ऑरेंज, येलो, इस टाइप के कलर्स हम मोस्टली यूज़ करते हैं। तो मैं आपको एक वेबसाइट बताता हूँ जो आपको कलर्स डिटरमिन करने में बहुत हेल्प करेगी। देर इज़ अ वेबसाइट कॉल्ड फ्लैट UI कलर्स, यू विल फाइंड अ वाइड रेंज ऑफ कलर पैलेट्स हियर विच विल हेल्प यू। अगर आपको नहीं पता कि कलर्स कौन से चूज़ करने हैं, कौन सा अच्छा लगेगा या कौन सा मज़े का लगेगा, तो आप यहाँ पे आके कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम थोड़ा ब्राइटर साइड पे जाते हैं, चेक कर लेते हैं कौन सा कलर हमें अच्छा लग रहा है। क्या कहते हैं आप लोग, कौन सा कलर चूज़ करना चाहिए? कमेंट में मैसेज करके बताएं, मैं आपके साथ साथ मैसेजेस भी पढ़ रहा हूँ। आई थिंक कैरेट वुड बी अ गुड ऑप्शन, लेट्स ट्राई, क्योंकि ये सारी ट्रायल एंड एरर की गेम है। यस, अच्छा लिंक, यस मैं आपको लिंक्स ये सारे एक PDF में बना के आफ्टर द मीटिंग शेयर कर दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट। तो अब हम बताते हैं, चेक करते हैं कि हम ये कलर कैसे यहाँ पर डालेंगे। देयर इज अ स्मॉल आइकन, अच्छा सनफ्लावर, लाइट ग्रीन, पम्पकिन, ऑरेंज, यस फिलहाल लेट्स ट्राई कैरेट कलर। ओके चलो पम्पकिन, ऑरेंज, लेट्स ट्राई ऑरेंज। अच्छा यहाँ पे एक बॉटम पे छोटा सा आइकन है ये सर्कल, यहाँ पे आप सॉलिड कलर्स पे क्लिक करेंगे सॉलिड। अब जो आपने वहाँ पे कोड कॉपी किया ना, यहाँ पे आपने वो कोड पेस कर देना है। ओके, दिस इज रियली पॉपिंग अप, ठीक है। अब मूव ऑन करते हैं कि हम इसके ऊपर डिज़ाइन क्या करना है। वी नो द थीम इज़ अबाउट रमज़ान एंड इट्स अ फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन, और वट आई लाइक टू डू इज सर्च, मैं गूगल पे जाकर सर्च करता हूँ कि रमज़ान। अब हमारे पास रमज़ान से रिलेटेड फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन है, तो आई विल सर्च रमज़ान फोटोग्राफी एंड आई विल जस्ट ब्राउज थ्रू द इमेजेस। आई वुड लाइक टू ऑल्सो नो कि आप लोग जब डिज़ाइनिंग करते हैं, जो मोस्ट ऑफ यू अगर आप डिज़ाइनिंग करते हैं तो कैसे करते हैं।
अब इसमें एक चीज़ है कि यहाँ पे मुझे काफ़ी सारी चीज़ें जो अच्छी लग रही हैं, लेकिन अब ये सारी हैं जेपैग में। अब इनके मुझे बैकग्राउंड रिमूव करने पड़ेंगे अगर मैं इनमें से कोई एलिमेंट यूज़ करता हूँ। तो देयर इज़ अ ट्रिक दैट आई लाइक टू यूज़ कि यहाँ पे टूल्स का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके पास डिफरेंट ऑप्शन आ गए हैं साइज़ का, कलर का, टाइप का। सो हम यूज़ करेंगे कलर एंड वी विल चेक ट्रांसपेरेंट। अब यहाँ पे हमारे पास जितने भी एलिमेंट्स आ गए हैं ये सारे पीएनजी में, इनका बैकग्राउंड कोई नहीं है। लेट्स व्हाट आई लाइक टू डू इज़ कि मैं एक एक करके सबको ओपन कर लेता होता हूँ और चेक करता हूँ कि मुझे कौन सा अच्छा लगता है। आप लोग भी बताते जाएं कि इसमें से कौन सा अच्छा लग रहा है और कौन सा हम यूज़ करेंगे। तो हमें ये, अब ये देखें, ये रमदान, आई कैन ऑल्सो यूज़ दिस एज रमदान फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन, इट ऑल्सो लुक गुड एंड इट इज़ implying to our theme. Okay, this it's just all about trial and error and just going through the stuff. Okay, this is also good and it is also fitting into the theme. Let's use this one and download it. चलें इसको download करके check करते हैं कि ये हमारी उस पर कैसा लग रहा है। Download, save, और यहाँ से बस drag. ओके, ट्रैक नहीं हो रहा क्योंकि मीटिंग है। फाइल ओपन, डेस्कटॉप, न्यू फोल्डर, वन। ओके, अब ये यहाँ पे हमारे पास ओपन हो गया। इसको यहाँ से हम ट्रैक एंड ड्रॉप इट इनटू दिस। ओके, अब ये हमारे पास कंट्रास्ट नहीं दे रहा, हमारे कलर्स बिल्कुल एक दूसरे के साथ मैच कर रहे हैं। तो मुझे पर्सनली आई प्रेफर डार्कर थीम्स। आप लोग जो हैं, आप लोगों को कौन सी थीम्स पसंद हैं डार्क? व्हेन यू आर डिज़ाइनिंग, व्हाट डू यू गो इनटू द डार्कर थीम्स और द ब्राइटर थीम्स? आई वुड आल्सो लाइक टू नो दैट व्हाट इज योर डिज़ाइन सेंस। डार्कर, ब्राइटर, या आंसर द पूल ऑल्सो। ओके, देयर इज अ मैसेज, यस डार्कर थीम, या मुझे भी लग रहा है कि हमें डार्कर थोड़ा सा बैकग्राउंड कलर को चेंज करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम वापस जाते हैं उसी में फ्लाइट यूआई कलर्स में कि कलर्स कौन सा। आई थिंक दिस वेट एसफॉल्ट वुड लुक गुड, या लेट्स ट्राई वेट this one, but asphalt, I've copied it. और यहाँ पे जब आप आएंगे ना, अब आपने कलर कैसे चेंज कर रहे हैं, इस लेयर पे डबल क्लिक, अगेन पेस्ट, ओके, दिस लुक्स रियली नाइस। व्हाट डू यू थिंक, कि ये बेहतर लग रहा है या पहले बेहतर लग रहा था? ठीक है, अब हमने इसमें एक रमदान का एलिमेंट ऐड कर दिया। नाउ लेट्स लुक फॉर, अब दूसरी चीज़ क्या होनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास दो थीम्स हैं, रमदान एंड फोटोग्राफी। तो हमने एक रमदान का एलिमेंट ऐड कर दिया है, अब हमने ऐड करना है फोटोग्राफी का एलिमेंट। आई एम थिंकिंग कि यहाँ पे कहीं पे एक कैमरा आ जाए और उसके नीचे कोई शेडो वगैरह हम ऐड कर दें, तो हाउ विड इट लुक, कि एक बीच में फोटोग्राफी का एलिमेंट भी आ जाएगा। आप लोग क्या कहते हैं? तो अब हम दोबारा से यही करेंगे, हमने जिस तरह रमदान के एलिमेंट्स फाइंड किए, अब हम कैमरा के एलिमेंट फाइंड करेंगे। तो हम क्या सर्च करते हैं, फोटोग्राफी ट्राई कर लेते हैं सर्च करके कि अब ये सारे कीवर्ड्स होते हैं जो आपने यूज़ करने होते हैं कि हाउ डू यू फाइंड द एलिमेंट्स। इसमें भी हम सेम प्रोसीजर करेंगे, टूल्स में जाके कलर से ट्रांसपेरेंट सेलेक्ट कर लेंगे कि ओके, देर आर रियली नाइस एलिमेंट्स ओवर हियर, वी कैन यूज़ दिस। कैसा लगेगा रमज़ान में आप ये लड़की यूज़ कर रहे हैं, फत पे लग जाने हम पे। तो अच्छा, ये कैमरा अच्छा है, वी कैन यूज दिस वन, आई रियली लाइक दिस क्लिप आर्ट, व्हाट डू यू गाइस थिंक? मुझे आप लोग भी सजेशन करें कि इनमें से कौन सा कैमरा अच्छा लगेगा। ये भी अच्छा लग रहा है, दिस इज ऑल्सो रियली नाइस। ओके, आई थिंक
let's just select one of these. I really like this one. क्या कहते हैं ये वाला या फिर ये वाला बेसिक कैमरा और दिस क्लिप आर्ट. I want responses. क्लिप आर्ट और दी कैमरा. ये वाला बेहतर है, ये वाला तो ज्यादा अट्रैक्टिव और अच्छा डिजाइन बना हुआ है. ये वाला जो क्लिप आर्ट वाला वो क्योंकि हां क्लिप आर्ट वाला, लेकिन आप रमजान के हिसाब से बना रहे हैं तो इसमें आई डोंट थिंक सो कि इसमें ये चलेगा. ट्राई करके देख लेते हैं. या ट्राई करके देख लेते हैं कि विच वर्जन सूट बेटर. ऑरेंज वाला यूज करके भी उसका कलर चेंज करके रक्स यूज कर सकते हो. या चलें इसको भी ट्राई कर लेते हैं. सेव इमेज. अच्छा इसमें एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ. अब आपको हर दफ़ा ना चीज़ को सेव करने की ज़रूरत भी नहीं है, आप इधर कॉपी करें. देर इज़ अ लिटिल ट्रिक दैट आई यूज़. ये हर दफ़ा यू काम नहीं करती, लेकिन एक चीज़ आपको पता चल जाएगी एक्स्ट्रा. ठीक है, ये हमने पुट किया. अच्छा अब यहाँ पे हम इसका साइज़ कैसे इंक्रीज करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और कंट्रोल टी, यू विल गेट दिस. एंड आल्ट को होल्ड करके रखेंगे तो ये सेंटर में से इंक्रीज होगा, इट विल इंक्रीज ऑन ऑल डायमेंशन इक्वली. लेकिन अगर मैं इसको ऑल्ट छोड़ के करूँगा तो इट विल ऑल्सो ओनली इंक्रीज इन दैट स्पेसिफिक एरिया. तो ऑल्ट के साथ करते हैं. अब आप ये देख रहे होंगे थोड़ा सा पिक्सेलेट हो रहा है, लेकिन कैन वी रिप्लेस द पीपल विद स्मॉलर क्लिप आर्ट्स रिलेटेड टू रमदान. या दैट इज़ अ रियली गुड आइडिया, बट हमने फोटोग्राफी का एलिमेंट भी ऐड करना है, तो लेट्स जस्ट एक्सपेरिमेंट के कैसे बेहतर लगता है. अच्छा हमारे पास जो ब्लैक कलर है ये बहुत ज़्यादा आउट ऑफ वो लग रहा है, तो इसकी अब एक थोड़ी सी ट्रिक ये है कि यू प्रेस ई और यू कैन सेलेक्ट द इरेजर टूल फ्रॉम हेयर, दिस मैजिक इरेजर टूल. जस्ट क्लिक ऑन द ब्लैक कलर एंड सी. ओके दिस इज नॉट वर्किंग वेल. दिस ट्रिक वर्क्स समटाइम्स एंड समटाइम्स इट डज नॉट. तो चले एक टूल आपको पता चल गया. और डिजाइन पे कॉम्प्रोमाइज कभी भी नहीं करना. या मैजिक वॉन्ट टूल हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बात वही है कि ये थोड़ा सा हमारे पास इसकी रेजोल्यूशन अच्छी नहीं है इस कैमरे की, तो लेट्स जस्ट स्किप इट. तो एफर्ट भी बहुत करनी पड़ेगी. हाँ तो हम अभी फिलहाल बेसिक्स पे रहते हैं और ट्राई करते हैं कि चीज़ें हमारे पास अच्छी बन जाएं कम टाइम में. चलें इसको अभी हम इस क्लिप आर्ट को ट्राई करते हैं कि कैसा लगता है. सेव एंड फोटोशॉप ओके फाइल ओपन. Yeah, open. Let's just drag it over here. Okay. Achha, I really like it over here, but I think something is missing. Iske piche hame koi shape vagaira add karni chahiye to cover it. Kya khayal hai aap logon ka? Try using the magic wands tool to select the pack. Can be replaced. Okay. अच्छा अनदर थिंग दैट आई रियली लाइक टू डू इज़ कि एक और वेबसाइट है फ्री पिक के नाम से, मैं वहाँ भी एलिमेंट्स ब्राउज करता हूँ और समटाइम्स जब मुझे पोस्टर्स बनाने कम टाइम यूज़ करना हो तो यहाँ से मैं टेम्पलेट्स उठा देता हूँ. तो वी विल जस्ट गो टू फ्री पिक एंड सेलेक्ट फ्री. वी विल जस्ट फिल्टर आउट सम थिंग्स कि वी सेलेक्ट फ्री एंड वी विल यूज़ PSTs बिकॉज वी आर यूजिंग वर्किंग ऑन फोटोशॉप. Now let's just browse and let's just type posters because we are working on posters, right? Okay, they are really really nice. अच्छा अब जब आपने time अपना save करना हो ना, आप यहाँ से भी posters download करके उन पर edit कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी आपके पास Photoshop की prior knowledge होनी चाहिए. तो let's just surf through these templates. Okay, I really like this shape. ये shape use कर सकते हैं. तो मैं आपको चलिए बता देता हूँ कि हम ये शेप्स भी एक डिज़ाइन के अंदर से हम एक स्पेसिफिक एलिमेंट कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि डिज़ाइनिंग जो आपकी होती है ना वो एक चीज़ों का मिक्सचर होती है. इसको डाउनलोड कर लेते हैं और डाउनलोड
मैं अभी इसमें से ये शेप यूज़ करने लगा हूँ, आई होप कि ये शेप अच्छी लग जाए। आप लोगों का क्या ख्याल है कि ये शेप कैसी लगेगी? मेरे से इट ऑन डेस्कटॉप या फिर हमें कुछ और करना चाहिए? बाकी एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक्सपेरिमेंटेशन से ही काम चलेगा। ओके लेट्स जस्ट ओपन दैट प्रोजेक्ट ऑन डेस्कटॉप। फास्ट फूड कॉन्सेप्ट, ओके यू आर नाउ ओके। अब ये शेप मुझे चाहिए सिर्फ, आई विल सी कि इसमें मैं क्लिक करूँगा, ये शेप, ये रही शेप, ये रही, हाँ ओके। इस शेप को हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे और इसको थोड़ा स्केल डाउन कर लेते हैं। प्रोबेबली विल लुक गुड, या लेट्स जस्ट ट्राई के कैसा लगता है। अच्छा, अब ये शेप को हमें एडजस्ट करना पड़ेगा कि कैसे रखते हैं। अब इसमें एक चीज़ हमें ये भी नोट करनी पड़ेगी कि हमने टेक्स्ट भी ऐड करना है बहुत सारा, तो हमें वो भी लोकेशन चाहिए होगी कि हमने टेक्स्ट कहाँ ऐड करना है। तो हम कोशिश करते हैं कि हम इस आइकन को यहाँ कहीं, अच्छा एक चीज़ मैं भूल गया आप लोगों को बताना, विच इज़ रियली वेरी इंपॉर्टेंट, कि आपने मार्जिन हमेशा अपनी लगानी है। ये रूलर्स, अगर आपके पास रूलर्स इनेबल्ड नहीं है तो कंट्रोल आर प्रेस करेंगे, आपके पास रूलर्स इनेबल हो जाएंगे। आपने मार्जिन हमेशा अपनी लगानी है। एक्सपीरियंस आपको, जब आप वर्किंग करते रहेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने कितनी, देख के पता चल जाएगा कि कितनी मार्जिन लगानी है। लेकिन जब आप स्टार्टिंग में कर रहे हैं तो मार्जिन आप अपनी देख के और मेजर करके लगाएं। आई हैव केप्ट इट, केप्ट द काइंडली ड्रैग एंड ड्रॉप वाला स्टेप रिपीट कर दें। ओके रिपीट कर देते हैं। यहाँ पे ये शेप है, इस पर क्लिक किया, होल्ड, मूव इट टू दैट लेयर एंड जस्ट रिलीज द क्लिक बटन। ओके और फिर कंट्रोल टी एंड स्केल इट डाउन। आई होप इट क्लियर्स योर क्वेरी 1, 2, 3 एंड जस्ट टिक इट। ठीक है, अच्छा मार्जिन हमने लगा ली। अब हमने जितना भी अपना डिज़ाइन वर्क करना है ना, हाउ डेट दैट शेप रिमूव दैट इजीली। अच्छा ये रिमूव नहीं हुई, ये शेप, अब यहाँ पे ये शेप ही थी। ठीक है, ये एक डिज़ाइन के अंदर एक प्रॉपर शेप थी। इस शेप को मैंने सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप किया है, इसके अंदर से हम कुछ भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। ये एलिमेंट्स पे है, ये इसके अंदर सारे एलिमेंट्स क्रिएट हुए हैं। आई एम जस्ट यूजिंग द एलिमेंट्स दैट आई फाइंड ऑन द इंटरनेट बिकॉज आई वॉन्ट टू कन्वे टू यू द बेस्ट डिज़ाइन इन शॉर्ट अमाउंट ऑफ टाइम। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे चलते हैं। तो लेट्स जस्ट कीप आवर डिज़ाइन विद इन दिस रेशो एंड लेट्स जस्ट कीप अ चेक ऑन टाइम दैट वी डोंट टेक मच ऑफ टाइम। अच्छा, अब हम अपना वो क्लिप आर्ट ओपन करते हैं। क्लिप आर्ट कहाँ पे? ओके लेट्स जस्ट कीप इट हेयर, और ये वाला हमारे पास पोर्शन होगा सारा टेक्स्ट के लिए। तो उसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, क्या कहते हैं आप लोग? ओके ठीक है। अब ये कैमरा मुझे बिल्कुल सीधा थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, इसको थोड़ा सा ऊपर करके रोटेट करके ट्राई करते हैं। अब जब हमने कंट्रोल टी किया हुआ था, हमें हमारे पास ये ओके। यू गाइस थिंक कि सीधा ठीक लग रहा था कि टिल्ट थोड़ा सा बेहतर लग रहा है? ओके लेट्स जस्ट ब्रिंग आवर शेप बिहाइंड। ओके अब ये एक चीज़ है कि हमारी शेप क्लिप आर्ट के ऊपर है, अब हम क्लिप आर्ट के नीचे कैसे लेके जाएं? यहाँ पे आपको साइड पे, राइट साइड पे लेयर्स नज़र आ रही होंगी। ये लेयर शेप की ये है और क्लिप आर्ट की ये। इट वुड बी बेटर फॉर यू इफ़ यू रीनेम द लेयर्स। अब रीनेम आपकी कन्वीनियंस के लिए राइट क्लिक एंड रीनेम। ओके राइट क्लिक से रीनेम नहीं आएगा, जस्ट डबल क्लिक ऑन इट एंड इट विल हाईलाइट द टेक्स्ट एंड क्लिप आर्ट। ओके अब ये शेप को ड्रैग एंड ड्रॉप डाउनवर्ड्स। क्रीम कलर हमारी फ्रेम में थोड़ा बैठ नहीं रहा, उसका कलर चेंज कर देना चाहिए। क्या कलर रखना चाहिए, आप लोग क्या कहते हैं? मेरे ख्याल से वाइट रख लेना चाहिए, वाइट रख लेना चाहिए। आप लोग क्या कहते हैं, वाइट रखें या कोई और ब्लू वगैरह समथिंग? ब्लू नहीं रख सकते क्योंकि बैकग्राउंड हमारा ब्लू है, तो ये भी चीज़ हमने ख्याल करनी है। चलें इसको वाइट रखेंगे तो इसमें जो आपके क्लिप पार्ट के अंदर जो पिक्चर्स बनी वो आपको क्लियर पे नजर नहीं आएंगे, क्योंकि आप देखें कार्टून्स बने हैं उनके शर्ट्स भी वाइट हैं, तो ये फिर शायद हो सकते हैं क्लियर ना आपको विजिबल ना हो। फिर चेक कर लेते हैं, क्या कहते हैं आप?
या फिर वाइट कम थोड़ा सा ग्रेश टोन यूज कर लेते हैं, ट्राई करके चेक कर लेते हैं, ट्राई करके चेक कर लेते हैं, ये भी ठीक है। शेप पे जब आप जाएंगे ना, अब आपको इसका कलर कैसे चेंज करना है, यहाँ पे हमारे पास दो मेथड है। अब जबकि ये शेप है तो हमारे पास इसका इजीली कलर चेंज हो सकता है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि जब हमारे पास अगर ये शेप नहीं होगी, कोई इमेज होगी, तो हमें उसका कलर कैसे चेंज करना होगा। यू विल जस्ट राइट क्लिक ऑन इट एंड गो टू ब्लेंडिंग ऑप्शंस। जब आप ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाएंगे ना, आपको वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, स्ट्रोक, शेडो, बट, ग्रेडियंट, बट अभी हम सिर्फ कलर ओवरले पे जाएंगे। यू विल क्लिक ऑन कलर ओवरले एंड इट विल ऑटोमेटिकली चेंज इट्स कलर। और अभी हम जाएंगे थोड़ा सा व्हाइटिश टोन पे। ओके, वाइट डज लुक बेटर। अच्छा, अब हमने इस शेप को ऐड तो कर दिया, लेकिन अब इस शेप को हमने ओरिएंट भी करना है कि हमें कैसे अच्छी लगेगी। अब मुझे ये वाला एरिया इसका काफ़ी बेहतर लग रहा है कि ये हमारे इस क्लिप आर्ट के साथ अच्छा जाएगा। और ये चीज़ ये नहीं है कि मैं कह रहा हूँ कि मुझे अच्छा लग रहा है, ये मैंने ओवर द ईयर्स देखी हैं, समझी हैं कि ये चीज़ क्यों अच्छी लग रही है, ये चीज़ कैसे यूज़ हो रही है। तो उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि मुझे डिज़ाइन सेंस बहुत कम है, लेकिन डिवेलप हुआ है, लेकिन मेरा डिज़ाइन सेंस डेवलप हुआ है ओवर द एरियाज, ओवर द ईयर्स जब मैंने काम अपना स्टार्ट किया था। ओके, दिस डज लुक गुड मेरे ख्याल से। अच्छा, अब ये देखें, शर्ट के कलर डिफरेंट हैं, वाइट नहीं है। जब हमने वाइट ऐड किया तो हमें तब पता चला है कि शर्ट के कलर्स वाइट नहीं है, तो हम इसको थोड़ा सा साइज का इंक्रीज कर देते हैं। डार्क शेड ऑफ ग्रे, डार्क पिन, अ लिटल बिट लाइक रू ऑफ बट डार्कर। नहीं, हम वो रेड नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि हमारे पास ब्लू है। जैसा कि अगर आपने मानूर की उस पर थोड़ा सा किया हो कि उसने कलर व्हील के बारे में बताया था। अब कलर व्हील आपको याद रखना ज़रूरी नहीं है, जस्ट डू वट एवर यू थिंक लुक्स बेटर, ठीक है। अब अगर आपको कलर व्हील नहीं याद हो रहा और आप चाह रहे हो कि कलर व्हील में, जस्ट गूगल इट यार, गूगल पर सब कुछ पढ़ा है। आपको स्टार्टिंग में सब चीज़ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अब ये देखें, रेड और ब्लू आपस में अपोजिट हैं, लेकिन यहाँ पे कंट्रास्ट नहीं करेंगे ब्राइटर रेड या फिर डार्केश रेड, क्योंकि एक इट विल गिव अ वेरी अच्छा। चलें ट्राई करके चेक कर लेते हैं, क्योंकि इस तरह अगर मैं करके नहीं दिखाऊंगा तो पता नहीं चलेगा। और ऊपर से हमारी थीम भी रमजान से रिलेटेड है। ओके, सी, ओके, इट डज नॉट लुक दैट बैड, बट वाइट भी अच्छा लग रहा था। क्या करना चाहिए, रू अफजा यूज़ करना चाहिए, वाइट यूज़ करना चाहिए? आई थिंक वाइट वुड बी बेटर, क्योंकि एक कंट्रास्ट बना रहा है। गोल्डन यार, गोल्डन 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 गोल्डन, हमारे पास ये ऑलरेडी ये वाला है ना, टू मच गोल्डन नहीं हो जाएगा? एंड टू मच ऑफ एवरीथिंग इज हानिकारक फॉर सेहत यार। वाइट लुक्स बेटर, एवरीवन इज सेइंग दैट वाइट लुक्स बेटर। या आई एम रीडिंग देयर चैट राइट नाउ साइमल्टेनियसली, या दे आर सेइंग वाइट लुक्स बेटर, लेट्स जस्ट स्टिक टू वाइट। ओके वाइट। अच्छा, अब द रियल क्वेश्चन इज व्हाट इज द रियल क्वेश्चन, कि अब ये चीज़ हमें यूज़ करनी चाहिए कि नहीं यूज़ करनी चाहिए? क्या कहते हैं, शुड वी कीप दिस इन आवर फ्रेम या फिर इसको हम फ्रेम से निकाल दें? बेटा तेरे तेरी ज़रूरत नहीं है हमरे को, तू मेरा पुत्र, छुट्टी कर। ठीक है, ओके, आई थिंक इट लुक्स फाइन ओवर हियर। अच्छा, अब इसमें एक चीज़ है कि कीप इट ऑन द फ्रेम। ओके, लेट्स जस्ट कीप इट ऑन द फ्रेम अ लिटिल बिट। ठीक है, अब एक चीज़ है कि ये जो एरिया है हमारी शेप यहाँ पे नहीं है। अब इस एरिया का हम क्या करें? अब यहाँ पे यू कैन डू वन थिंग इज जस्ट स्केल अप द शेप फ्रॉम ओवर हियर, बट आई विल, दिस इज़ अ वेरी ऑब्वियस थिंग दैट यू ऑल नो एंड आई विल टेल यू अ लिटिल ट्रिक। बेसिकली मेरे टाइम फ्रेम में आपको ट्रिक्स ही पता चलती रहेंगी, क्योंकि आई यूज अ लॉट ऑफ ट्रिक्स व्हेन आई एम डूइंग एनीथिंग, इट्स नॉट जस्ट ग्राफिक डिजाइनिंग, आई यूज ट्रिक्स इन माय यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट्स आल्सो। अच्छा, तो अभी हम एंड आई विल ट्राई टू टीच यू बहुत ज़्यादा चीज़ें इन कम टाइम फ्रेम। तो अभी हम जाते हैं यहाँ पे लेयर। अब ये एक छोटा सा आइकन है लेयर का, तो अब हमने न्यू लेयर बना ली ये सॉलिड उसके राइट साइड पे ही ग्रुप के साथ। मुझे रोक देना जहाँ पे आपको लगे कि ये चीज़ समझ नहीं है। कैन यू चेंज द कलर ऑफ द पीपल अराउंड द कैमरा? यस आई कैन, एंड दैट, बट दैट वुड टेक अ लॉट ऑफ टाइम। सी,
there is a short method, there is a long method. It is not short, but let me just tell you ki kaise honge. But main sab ki shorts ke color change karna. Yeah, unmute him. Yeah, yeah, unmute kare unko. तब तक मैं साथ साथ इस शर्ट्स के कलर्स का भी बता देता हूँ. अब यहाँ पे इनके शर्ट्स के कलर चेंज हो सकते हैं, पर उसके लिए मुझे इनकी शर्ट्स को सेलेक्ट करना पड़ेगा. सबसे पहले क्लिप आर्ट्स 04029, इफ़ यू वांट टू से समथिंग आई एम लिसनिंग. यहाँ से अब आप क्विक सिलेक्शन टूल पर जाएंगे, क्विक सिलेक्शन एंड जस्ट सेलेक्ट द शर्ट. अब आपने सेलेक्ट शर्ट सेलेक्ट कर ली, ठीक है, एंड गो टू क्रिएट अ न्यू लेयर. अब ये ऑटोमेटिकली आपका एक नई लेयर पे एक सिलेक्शन चली गई है. अब आपने क्या करना है, इस सिलेक्शन पे आपने राइट क्लिक करना है एंड फिल इट विद कलर, एनी कलर दैट यू वांट. लेट्स जस्ट फॉर एग्जांपल लेट्स जस्ट टेक रेड. ओके सी एंड रिमूव दिस सिलेक्ट डीसेलेक्ट. ओके सी द कलर चेंज हो गया. अब यहाँ पे हम एक एक कलर चेंज करने बैठ गए तो आपकी अफ्तारी मेरे साथ ही होनी है फिर तो. आई होप 131 यू गेट हाउ टू चेंज द कलर्स ऑफ द पीपल अराउंड द कैमरा. पर फिलहाल हम कलर्स चेंज नहीं करते हैं, लेट्स जस्ट स्टिक टू इट बिकॉज मुझे इनके कलर्स अच्छे लग रहे हैं. लेकिन अगर आपको नहीं अच्छे लग रहे हैं, इट इज़ फाइन बिकॉज यू हैव योर ओन आई फॉर आर्ट एंड आई हैव माई ओन एंड देर इज नो रॉन्ग डिज़ाइन. जस्ट ऑलवेज रिमेंबर देर इज नो रॉन्ग डिज़ाइन. और हाँ, एक और चीज़, आपकी डिज़ाइनिंग में ना दो तरीके के, अच्छा एक और, आपकी डिज़ाइनिंग में दो तरीके के डिज़ाइन है जो हमेशा अप्रूव होते हैं. एक वो डिज़ाइन जो कोई देखे और कहे वाह ओ माय गॉड कितना मज़े का डिज़ाइन है, एक वो वाला डिज़ाइन अप्रूव होता है. दूसरा वो वाला डिज़ाइन अप्रूव होता है विच इज़ क्लियरिंग द मीनिंग ऑफ दैट इवेंट और वट दैट पोस्टर इज़ मेड फॉर. तो आपने इसका भी ख्याल करना है कि इफ़ इट इज़ नॉट लुकिंग गुड इट डज नॉट मैटर बट इट शुड कन्वे द मीनिंग, बट इफ़ इट इज़ लुकिंग गुड इट शुड बी माइंड ब्लोइंग. और साथ साथ आपने अपने प्रोजेक्ट को सेव भी करते रहना है ताकि अगर आप लैपटॉप अगर आप कंप्यूटर पे हो और लाइट चली जाती है तो आपका सिस्टम सेव रहे, आपको दोबारा से डिज़ाइन ना करना पड़े. और बिलीव मी फोटोशॉप क्रैश हो जाता है कभी कभी. अच्छा, हमने लेयर बनाई थी न्यू, अब हम इस लेयर का क्या करेंगे, हमने ये वाली जगह फिल करनी है, ये कैसे फिल होगी. वी विल टेक द ब्रश टूल, ब्रश विल टेक द ब्रश टूल. व्हेन यू चेंज द कलर ऑफ शर्ट टू रेड इट लुक बेटर बट एज ऑरेंज इट लुक्स गुड बट समटाइम्स रिलेटेड टू गूगल. यस यू आर राइट, बट इट ऑल डिपेंड्स अपॉन हाउ यू आर सीइंग इट एंड हाउ यू आर पोर्ट्रेइंग इट. You can have a different design eye and I can have a different design eye, but यहाँ पर हम टाइम कंजर्व करने की कोशिश करेंगे क्योंकि हमारे पास टाइम भी थोड़ा. शर्ट की कलर चेंज कर सकते हैं. The good thing is, the important thing is कि I tell you how to change those colors and I think you got the idea how to change colors 253. I hope I'm not wrong. Okay, brush tool select किया और कलर यहाँ पर आपने ये वाइट वाला सेलेक्ट, ये वाला जो अच्छा कलर आपने देना है वो वाला कलर सेलेक्ट किया and just paint it all over it, voila, and you have your shape complete. Okay, I think design looks better. और अब आते हैं हम थोड़ा टेक्स्ट की तरफ. अब हमारे पास टेक्स्ट क्या है, टेक्स्ट जो हमारे पास गिवन है, सबसे पहले तो उसकी मेन हेडिंग स्पिरिट ऑफ रमजान. विल जस्ट कॉपी इट एंड विल हिट टी to bring out the text tool, or you can just select it from this toolbar on the left side, click it and paste and increase the font size from top. You can also use a mouse scroller or just give it a number from here. सबसे पहले तो अभी नंबर पर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट नहीं करते, इसके फॉन्ट पर जाते हैं. ये फॉन्ट मैंने पहले से सेलेक्ट किया हुआ था, आई मोस्टली यूज दीज टू फॉन्ट्स, इरेस्ट बोल्ड और मॉन्स्टर आर्ट और बेबास और रोबोटो. दीज आर गुड फॉन्ट्स डेट यू कैन यूज, बट जस्ट ब्राउज, लेट्स जस्ट गो थ्रू हाउ आई चूज फॉन्ट्स. वी कैन ब्राउज थ्रू द फॉन्ट्स. आई लाइक दिस फॉन्ट
बट मेन हेडिंग के लिए आप ये वाला फॉन्ट नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि देयर इज़ अ साइंस के सेरिफ फॉन्ट्स होते हैं, नॉन सेरिफ फॉन्ट्स होते हैं, और हर तरह के फॉन्ट आप हर जगह यूज़ नहीं कर सकते. हेडिंग में हम इस तरह के फॉन्ट्स मोस्टली यूज़ नहीं करते व्हेन वी आर गोइंग फॉर अ कॉर्पोरेट और हेडिंग लुक और अ गुड लुक. तो लेट्स जस्ट ब्राउज. आई लाइक दिस फॉन्ट. इसमें हम बोल्ड जा सकते हैं बट लेट्स जस्ट. अच्छा मुझे स्टॉप कर दीजिएगा जहाँ पे आपको लगे कि ये वाला फॉन्ट अच्छा लग रहा है. अच्छा मैं मोस्टली अपने डिज़ाइन के साथ साथ पीछे बैकग्राउंड में म्यूज़िक सुनता होता हूँ. आजकल तो रमज़ान है तो नशीद सुनता हूँ. तो एक हेल्दी बैकग्राउंड आपके लिए म्यूज़िक होना बड़ा ज़रूरी है ताकि आप कॉन्सेंट्रेट कर पाओ अपने डिज़ाइन पे या अपने वर्क पे. कुछ लोग म्यूज़िक के साथ काम कर सकते हैं, कुछ लोग नहीं कर सकते हैं. आजकल रमज़ान है तो मैं नशीद लिसन करता हूँ. अभी मैं अगर अपना गूगल ओपन करूँ तो आई थिंक यूट्यूब पे नशीद ओपन होगी बिकॉज आई वॉज़ वर्किंग बिफोर ज्वाइनिंग द वर्कशॉप. ओके दिस लुक्स गुड. क्या कहते हैं कि कैसा लग रहा है स्पिरिट ऑफ. अच्छा अभी हमने जो रूलर्स के साथ लाइन लगाई है ना, ये देखें अभी इस लाइन के साथ हमने अलाइन रखना है इन चीज़ों को. इसके अंदर हमने अपना डिज़ाइन रखना है. विच नशीद आर्टिस्ट इज योर फेवरेट. यार आई डोंट नो अबाउट द आर्टिस्ट. इवन इफ यू आस्क मी अबाउट द म्यूज़िक, मुझे गानों का नाम भी नहीं याद होंगे क्योंकि मैं इतनी ज़्यादा सुनता हूँ कि मुझे नहीं पता होता कि नशीद का नाम क्या है या गाने का नाम या उसके आर्टिस्ट का नाम क्या है. बट आई जस्ट go on YouTube and just click on a mashup of like 1 hour or 2 hour and just play it and listen to it. अच्छा spirit of Ramadan हो गया, ठीक है. अब दूसरी चीज़ क्या है हमारे पास, it is a photography competition. Let's just copy it and paste it. Photography. अच्छा एक चीज़ बहुत important है कि अगर तो आप अपनी चीज़ों को अलाइन रख रहे हो फिर तो आपने अलाइन रखना है. देयर इज़ अ रूल कॉल्ड रेक्टेंगल रूल. इधर यू फॉलो द रेक्टेंगल और यू कम्प्लीटली इग्नोर द रेक्टेंगल. आई मोस्टली फॉलो द रेक्टेंगल बिकॉज मुझे थोड़ी सी अलाइन चीज़ें काफ़ी पसंद हैं. तो अच्छा अब बहुत आर्टिस्ट होते हैं, बहुत डिज़ाइनर्स होते हैं जो एक ही फॉन्ट यूज़ करते हैं अपने पूरे डिज़ाइन में. बट आई गो फॉर वैरायटी. आई यूज़ डिफरेंट फॉन्ट्स और समटाइम आई यूज़ द सेम फॉन्ट बिकॉज इट गिव्स अ सिमेट्रिक लुक. बट लेट्स जस्ट हाँ जो हमने पीछे ब्रश फॉन्ट मुझे आपको कहा था कि मुझे पसंद आ रहा है, लेट्स जस्ट ट्राई दैट वन. वेयर इज ब्रश वाले फॉन्ट भैया, कहाँ हो, कहाँ पे गुम हो भैया. ये रहा. ओके देखो अब यहाँ पे फोटोग्राफी से ये मैच भी कर रहे हैं क्योंकि फोटोग्राफी यू नो इट इज़ अ काइंड ऑफ आर्ट एंड व्हेन वी टॉक अबाउट आर्ट वी यूज दिस काइंड ऑफ फॉन्ट्स. अब हमारी मेन हेडिंग स्पिरिट ऑफ रमजान है तो ये बड़ी होगी एज कम्पेयर टू, ये ज़्यादा प्रोमिनेंट होगी एज कम्पेयर टू फोटोग्राफी कॉम्पिटिशन. तो या तो हम अब हम एक काम करते हैं, इसको तो थोड़ा सा और स्केल अप कर देते हैं और इसको थोड़ा सा और स्केल डाउन कर दे. अच्छा अच्छा अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं एड्रेस करता हूँ आप लोगों के लिए. हाउ डू यू सेलेक्ट फॉन्ट, या आपके अगर लाइब्रेरी में अच्छा फॉन्ट नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं. आप लोग भी कहेंगे क्या वेबसाइट सी वेबसाइट बताई जा रहा है. देर इज़ अ वेबसाइट कॉल्ड thefont.com dafont.com. यहाँ पे आप जाएँ, just browse through the fonts, whichever font you like, calligraphic or whatever, just download them and install them and you are good to go. मैंने mostly अपने library के fonts यहीं से download किए हैं. तो I hope you get that. If you don't know how to install and download it, मैं भी एक छोटा सा कर देता हूँ, but I hope you know, क्योंकि बहुत basic चीज़ है. अच्छा रमदान भी हो गया, फोटोग्राफी कंपटीशन भी हो गया. अच्छा अब इसको आप यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी रख सकते हैं. व्हाट वेयर एवर यू थिंक कि अच्छा लग रहा है, बुरा नहीं लग रहा देखने में. मुझे यहाँ पे ठीक लग रहा है, मतलब बुरा नहीं लग रहा ये. तो लेट्स जस्ट गो विद के मैं, क्योंकि मैं मोस्टली चीज़ें अलाइन रखना चाहता हूँ तो मैं इसको यहाँ पर रखूँगा और इसके साथ. अभी देखें ये मुझे साथ साथ बता रहा है कि हाँ भाई तुम इसके साथ हो.
what another thing that you can do is you can use the ruler and put it here and just okay abhidako align, just keep your things aligned. And if the line nahi chahiye to wapas jaake usko ruler mein phenge. Theek hai, ab do cheez hogi. Ab humne batana hai ki ye competition karwa kaun raha hai, usko to aap log bhool gaye aur mujhe yaad bhi nahi karwa rahe ho. सो रहे हो लगता है, ऐसा लग रहा है मैं ऑनलाइन क्लास दे रहा हूँ, मेरे सारे स्टूडेंट्स बैठे हैं और मैं कभी अपनी ऑनलाइन क्लासेस में बोलता नहीं हूँ. बदले ले रहे हो. अच्छा ठीक है, अभी हम अभी ये क्योंकि ये इवेंट करवा रहा है इवेंट्स क्लब बहरिया का, तो अब हम उसका भी एक एलिमेंट ऐड करेंगे क्योंकि दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. क्योंकि जिसका इवेंट है आप उसी को मैंशन नहीं कर रहे हो तो आपके डिज़ाइन का कोई सेंस नहीं बनता. ठीक है, we'll use events club presents. Hey Mark, do you want to say something? Hey Mark, you may speak. Okay, I think he doesn't want to speak. If you have any query, you can just type it. Also, I'm just going through the messages simultaneously. अच्छा, अब यहाँ पे एक और चीज़ है कि इवेंट्स क्लब का फॉन्ट और रमादान स्पिरिट और जो हमारी मेन हेडिंग है ये बिल्कुल एग्जैक्ट डिटो कॉपी लग रहे हैं, पर मैं इनको सेम भी रखना चाहता हूँ ताकि एक सिमेट्री लगे. तो मैं क्या करूँ, अब एक चीज़ मैं ये कर सकता हूँ कि मैं फॉन्ट चेंज कर सकता हूँ, आई ट्राई यूजिंग अनदर फॉन्ट, बट being me, being Armaan, I don't like to use both other fonts क्योंकि आँख को distort कर देता है. मे बी योर डिज़ाइन सेंसेस कि आप बहुत ज़्यादा फॉन्ट यूज़ करें, तो वट वन थिंग दैट आई लाइक टू डू इसके मैं उसकी फॉन्ट फैमिली में से एक डिफरेंट फॉन्ट यूज़ करता हूँ. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोल्ड यूज़ कर रहा हूँ तो मैं थोड़ा सा डेमी पर चला जाता हूँ. और एक और चीज़ मैं ये करूँगा कि मैं इसका थोड़ा सा साइज डिक्रीज कर देता हूँ. अच्छा, अब पे इवेंट्स क्लब प्रेजेंट बहुत छोटा, मतलब ठीक है छोटा नहीं है लेकिन एक रेक्टेंगल रूल को फॉलो नहीं कर रहा. तो क्या करते हैं, इनके दरमियान हम डिस्टेंस इंक्रीज करके ट्राई करते हैं कि कैसा लगेगा. अब यहाँ पे अगर ये वाले जो टूल्स हैं आपके पास अवेलेबल नहीं हैं, ओपन नहीं हैं, तो ये आप विंडोज़ में से ओपन कर सकते हैं. विल नॉट गो इन डेप्थ कि आप ये वर्क स्पेस कैसे बनाएं क्योंकि ये मैंने वर्क स्पेस कस्टम अपने हिसाब से सेट की है. यू विल नॉट गेट दिस वर्क स्पेस व्हेन यू आर फर्स्ट ओपनिंग द फोटोशॉप, बट इफ़ यू डोंट सी दिस टूल्स ओवर हियर यू कैन जस्ट गो थ्रू इन विंडो एंड ओपन टूल्स फ्रॉम हियर. एंड राइट नाउ आई एम गोइंग टू ओपन दिस करेक्टर टूल एंड इंक्रीज दी विथ, आई थिंक हाँ यहाँ तक ये बेहतर लग रही है, यहाँ तक ये बेहतर लग रही है. ओके क्या कहते हैं इसके, साइज़ ओवर इंक्रीज़ करना चाहिए इनके दरमियान का या यहाँ तक बेहतर लग रही है. बोर तो नहीं हो गया यार, आई थिंक इवेंट्स क्लब शुड बी बिट लार्जर फॉर मोर विजिबिलिटी. येस यू आर राइट, बट आपने ये चीज़ भी देख अंडरलाइन दी क्लब्स प्रेजेंट्स. अच्छा अंडरलाइन, ये आपने एक चीज़ बता दी, हम इसको भी एड्रेस कर लेते हैं. जो ड्रॉप शेडो या अंडरलाइन या ये चीज़ें हैं ना, ये हो गई हैं बहुत ज़्यादा ओल्ड. जो न्यू डिज़ाइन आ रहे हैं ना, न्यू डिज़ाइन के अंदर हम ये चीज़ें यूज़ नहीं करते बिकॉज यू नो व्हेन समथिंग बिकम्स ऑब्सोलीट यू डोंट यूज़ दैट बिकॉज यू आर नॉट अ गुड डिज़ाइनर इफ़ यू आर नॉट फॉलोइंग अप ऑन द लेटेस्ट अपडेट्स ऑफ द मार्केट. और इट्स नॉट जस्ट अबाउट वी आर हैविंग फन बाय वॉचिंग योर डिज़ाइन, वी आर ऑन बोर्ड. ओके दैट्स गुड टू हेयर. अच्छा जब आप एक मार्केट के साथ कॉट अप नहीं है ना, तो यू कैन नॉट be a good designer. I'm not saying you don't have a good designing skill, but you have to be market competitive if you are going into field. अच्छा तो इसको हम चले थोड़ा सा इसको हम बड़ा कर देते हैं इवेंट्स क्लब प्रेजेंट्स का साइन, लेकिन मैं इसको छोटा इसलिए भी थोड़ा सा रखा है बिकॉज हम लोगो भी ऐड करेंगे और अभी हमें वो भी टेक्स्ट ऐड करना है. ठीक है, अच्छा थिंक सो फार लुक्स सो गुड, दैट मीन जस्ट ड्रॉप अ पूल ताकि मेरे को पता भी लगे हाउ टू बिकम मार्केट कम्पेटिटिव. ओके दिस इज़ अ वेरी गुड क्वेश्चन. देखें मार्केट कम्पेटिटिव ना आप तब बन सकते हैं जब आप मार्केट में जाते हैं और मार्केट में काम करते हैं. और क्लब्स आर दी बेसिक एंड बेस्ट प्लेस टू स्टार्ट,
जैसे कि इब्राहिम ने कहा कि जब आप क्लब में आते हैं तो आप लोग उसको लगता है कि हम लोग आपसे बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल काम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हम आपसे बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल काम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। आप आए बेसिक से स्टार्ट करें, मैं खुद यहाँ पे आके सीख रहा हूँ, मैं अभी भी सीख रहा हूँ, आई एम स्टिल लर्निंग वाइल मेकिंग दिस पोस्टर बिकॉज आई एम गेटिंग रिस्पॉन्स फ्रॉम यू। तो मार्केट कंपेटिटिव आप आहिस्ता आहिस्ता बनते हैं जस्ट व्हेन यू आर यूजिंग सोशल मीडिया जस्ट वो। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बताऊँ कि आपको डिज़ाइन सेंस कैसे बनती है। सबर में पूल साथ साथ डाल दूँ, डज दिस लुक गुड सो फार, लुक गुड सो फार, यस एंड नो। अच्छा मार्केट कंपेटिटिव कैसे बनते हैं, तो हम जब अच्छा मैं बताता हूँ कि डिज़ाइन सेंस कैसे क्रिएट करते हैं आप अपनी। जब आप कोई डिज़ाइन देख रहे हो ना, किसी का भी डिज़ाइन आप देख रहे हो, किसी का डिज़ाइन देखना इज़ नॉट अ वेरी बैड थिंग बिकॉज यू टेक इंस्पिरेशन फ्रॉम दैट डिज़ाइन। किसी भी चीज़ को डायरेक्टली कॉपी मत करो, आप उसको देखो, उसको सीखो, आपको उसके अंदर क्या चीज़ अच्छी लग रही है, आप उसमें से क्या चीज़ अपने अगले डिज़ाइन में यूज़ कर सकते हो, आप अपने से अगले डिज़ाइन, क्योंकि कभी भी इस चीज़ में शर्म महसूस मत करना कि मेरा डिज़ाइन ख़राब है, बिकॉज देर इज़ नो सच थिंग एज परफेक्ट। यू कैन ऑलवेज ऑलवेज emphasis on the always have room for improvement. I have room for improvement right now because I know I'm not the best designer. ठीक है, I hope I answer your question 1, 2, 3 के market competitor market में उतरने के बाद बनते हो। If you are not entering into the market, then how can you become a market competitive? और market में आप बिल्कुल zero पे नहीं उतर सकते क्योंकि आपको कोई hire नहीं करेगा या आपको कोई use नहीं करेगा because you don't have any experience. That is why I'm saying that clubs are the base of your expertise in any field, in not just graphic designing. That is why I urge you to join Events Club or any club right now, not just Event Club. Event Club does provide you a good opportunity, a good place, a very interactive environment, but you can also join any other club which have your areas of expertise which you want to design wherever you feel comfortable. So moving on, ab humne ek isme ye element add kar diya ki competition kis cheez ka hai aur kisne kis bare mein, ab humne add karna hai ki competition kab hai, date to humne add hi nahi ki, ab hum jayenge date dekhte hain ki ji date kya. Ab ye hai iski deadline 3 din ki, कब से कब तक, फ्रॉम 21 अप्रैल 2021 टू 24 अप्रैल, लेट्स जस्ट कॉपी इट एंड इट हियर। और एक चीज़ से कभी डरना नहीं है कि मैं अब डिज़ाइन बना रहा हूँ तो पता नहीं ये चीज़ अच्छी लगेगी नहीं, मतलब ज़्यादा टाइम अपने सोचने पे नहीं लगाना, जस्ट ब्रिंग थिंग्स एंड स्टफ इट ओवर हियर, स्टफ इट ऑन द कैनवस जस्ट एंड अरेंज देम हाउ एवर यू थिंक इट इज़ बेटर। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ देखना चाहूँगा कि 3 days एम्फेसिस होना चाहिए इन इस 3 days पे। डेट ठीक है, जो 3 days पड़ेगा वो डेट भी पड़ेगा, लेकिन हमारी डेडलाइन जो है 3 days की। अब मैं वट आई लाइक टू डू इज आई इंक्रीज द साइज ऑफ दैट थिंग। अब आपका अपने अब मोस्टली डिपेंड करते हैं, मैं एक बाज के पीछे सर्कल बना देता हूँ, बाज के पीछे कुछ कर देता हूँ, लेकिन एट दिस पॉइंट बिकॉज आई हैव अनदर टेक्स्ट फॉलोइंग दैट डेडलाइन, तो मैं क्या करूँगा इसको, इसका साइज जस्ट अच्छा। अब यहाँ पे भी 2 चीज़ें हैं, इसको कंट्रोल एक्स कर दिया, बैक स्पेस एंड डेज का डी कैपिटल बिकॉज आई डोंट नो अबाउट यू गाइस बट आई लाइक माय स्टफ टू बी वेल अलाइंड। चलो इसका साइज इंक्रीज करते हैं, आई थिंक दिस इज फाइन, डजंट लुक बैड, ओके and let's just put that form, okay. Because I like to keep the rectangle rule going, तो मैं इसको इसके बराबर कर देता हूँ, ठीक है, सही होगा। Doesn't changing its color could be also highlighted? Yes, यही मैं भी आप लोगों को पूछने वाला था और बताने वाला था कि अब मुझे बहुत ज़्यादा white नज़र आ रहा है फ्रेम के अंदर, और इतना ज़्यादा एक कलर का होना इट डज नॉट लुक टू गुड। अच्छा अब हम कलर अगर
ऐड कर रहे हैं, यू आर राइट, 1, 2, 3 चेंजिंग इट्स कलर कुड ऑल्सो हाईलाइट इट, वी आर गोइंग टू डू दैट ऑल्सो. अब हम एक क्वेश्चन आता है कि हम कलर्स कौन से यूज़ करें, बिकॉज हमने इतने सारे कलर्स ऑलरेडी ऐड किए हैं, गोल्डन, ब्लू, रेड, येलो, एवरीथिंग. तो व्हाई इंसर्ट अनदर कलर, बिकॉज मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा कलर्स पसंद नहीं है एक डिज़ाइन के अंदर. आई लाइक द मिनिमलिस्टिक लुक, आई डोंट लाइक बहुत ज़्यादा कलर्स. मेक दिस गोल्डन टू या वी कुड, अब यही मैं बताने वाला था कि वी कुड ऑल्सो ट्राई दैट. अभी हमने इसको हाईलाइट किया, वी वॉज जस्ट एक्सपेरिमेंट कि विच कलर लुक्स बेटर, एंड क्लिक ऑन दिस कलर पैलेट ओवर हेयर एंड यू ऑटोमेटिकली गेट दिस कलर पिकल टूल एंड जस्ट गो थ्रू इट. ये वाला बहुत डल है, अब ये ब्लू के साथ पीछे. अब वी विल चूज अ कलर विच विल गिव अ गुड कॉन्ट्रास्ट विद द बैकग्राउंड. ठीक है, अब ये ब्लू कलर पीछे के साथ मर्ज कर रहा है. ओके, दिस ऑरेंज लुक्स गुड, लेट्स ट्राई दिस रेड. नो, रेड. ओके, दिस ऑरेंज लुक्स गुड टू मी. क्या कहते हैं, ऑरेंज बेहतर रहेगा या फिर ये वाला गोल्डन बेहतर, ये येलोइश गोल्डन बेहतर रहेगा? आई थिंक के ऑरेंज, ये बंदे का ऑरेंज इज़ गुड. अब इसमें एक और चीज़ है कि मैं कलर्स इस कैनवास के अंदर से ही क्यों उठा रहा हूँ. अब मैं इस कैनवास के अंदर से कलर इसलिए उठा रहा हूँ ताकि ये आपस में मिक्स लगे, ये ऐसा ना लगे कि मैंने ये वाली चीज़ किसी और डिज़ाइन से उठाई है, ये वाली चीज़ किसी और उठाई है. मान तो मैंने उठाई है, लेकिन इन सबको मिक्स करना आपकी ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम है. अब यहाँ पे आ जाता है आपका एक्सपीरियंस, अब आपके आर्टिस्टिक स्किल्स. अगर आप आर्ट, अगर आप क्रिएटिव हो तो यू हैव टू चेक कि आप कैसे इन चीज़ों को मर्ज करते हो. लेकिन अगर आप क्रिएटिव नहीं हो और आप काम कर करके सीखे हो तो आपको देखना पड़ेगा कि हाँ ये वाली चीज़. अगर आप क्रिएटिव नहीं हो तो आपको एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा, जैसे मैं अभी एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ आप लोगों के साथ, कलर्स डिफरेंट ट्राई आउट कर रहा हूँ. आई थिंक दिस लुक्स बेटर. कैन वी पिक आउट द कलर फ्रॉम द क्लिप आर्ट और पिक्चर्स वी हैव ऑलरेडी? यस, यही मैं कर रहा हूँ. 1, 2, 3 आई थिंक मेरी वीडियो आपको लेट थोड़ी शो हो रही है, आई थिंक इट्स लैगिंग. चलो कोई नहीं, येस वी कैन यूज़ दी कलर, वी कैन पिक आउट दी कलर फ्रॉम दी क्लिप आर्ट और पिक्चर्स वी हैव ऑलरेडी चूजन फ्रॉम दी कलर पिकर. अच्छा, अब यहाँ पे इन दोनों का डिस्टेंस फॉर माई टेस्ट इज बहुत ज़्यादा. आई लाइक टू कीप थिंग्स विच आर एक जैसी क्लोज टू ईच अदर. सॉलिड रेड ब्लू वी कैन ट्राई, ब्लू वी कैन नॉट ट्राई बिकॉज इट विल मिक्स हो जाएगा ना पीछे वाले कलर के साथ. और रेड हमने ट्राई किया है, रेड अच्छा नहीं लग रहा था, मतलब अच्छा लग रहा था. वी ऑलवेज ट्राई टू गो फॉर बेटर थिंग. अब यहाँ पे हमने रमज़ान का ऊपर वाले कलर्स भी यूज़ करने हैं, नीचे वाले भी यूज़ करने हैं, सो एक कंट्रास्ट होना चाहिए आपके पूरे इमेज के अंदर. सारे कलर्स एक जैसे नहीं होने चाहिए. आर यू गेटिंग मी? 0 to 8. ओके, लेट्स अच्छा, अब एक चीज़ है, अब ये देखें यहाँ पे मेरा फोटोशॉप कह रहा है कि अब ये रेक्टेंगल टूल के साथ बराबर है, लेकिन नहीं. जहाँ पे आपने आंख का भी इस्तेमाल करते हुए देखना है कि ये जो चीज़ है इस वन के साथ होनी चाहिए. सो जूम इन एंड अच्छा, ये जो हॉट कीज़ में यूज़ कर रहा हूँ ना, इस पर भी कंफ्यूज नहीं होना. ऑल्ट को प्रेस किया और स्क्रोल डाउन एंड यू विल जूम आउट, एंड स्क्रोल अप यू विल जूम इन. साथ साथ मैं बताता रहूँ, अगर मैं भूल जाऊँ या फिर थोड़ा सा फास्ट हो जाऊँ तो मुझे रोक लीजिएगा. मुझे लग रहा है कि टाइम हमारा अख्तिताम को पहुँचता जा रहा है. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बोर नहीं हो रहे होंगे, और अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे टाइम हो जाए तो कोऑपरेट करते रहेंगे. उम्मीद कोशिश करूँगा कि ऊपर नीचे टाइम ना हो, हम इसके अंदर ख़त्म कर लें. अच्छा, आई थिंक इट लुक्स गुड. हम इसको इसकी पोजिशनिंग पर थोड़ा सा खेलेंगे अभी कि कहाँ पे ठीक लगता है, लेकिन अभी हम इसके अंदर टेक्स्ट जो हमने और ऐड करना है वो ऐड करते हैं. अब इसके अंदर एक और चीज़ है कि हमने बता दिया इवेंट किस चीज़ का, हमने बता दिया कि इवेंट का टाइम क्या है. अब तीसरी चीज़ क्या है, कैन एनीवन गेस कि हमने क्या चीज़ और ऐड करनी है टेक्स्ट से रिलेटेड? हरी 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 हरी, टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी बताना है. टाइम इज ऑफ द एसेंस ब्रोज एंड गर्ल्स. छेती आ जा ढोलरा तेनू अखियाँ हुडीक दियाँ, जल्दी करो भाई जान. चलो कोई नहीं, मैं बता दूँ. लोगो, यस वी विल ऐड दी लोगो, बट देयर इज टेक्स्ट मिसिंग, देयर इज वन एस्पेक्ट ऑफ टेक्स्ट मिसिंग. क्या हो सकता है, चलो मैं बताता हूँ.
हमने अभी तक ये नहीं बताया कि आप फोटो अपनी फोटो भेजोगे किधर. सबमिशन यस 011 बोल रहा है, यू आर राइट सबमिशन. अब हमने बताना है कि आपने सबमिट कहाँ, मेल आईडी यस मेल आईडी. अब हमने बताना है कि आपने सबमिशन कहाँ करनी है. एज इट इज़ इवेंट्स क्लब सो वी विल से कि सबमिट योर एंट्रीज एट इवेंट्स क्लब uic@gmail.com. ओके अब इसमें एक चीज़ देखें, आपने नोट की है कि ये बहुत लंबी लाइन हो गई है और अगर हम इसको छोटा करेंगे तो ईमेल नज़र नहीं आएगा. तो व्हाट वी विल डू इज वी विल स्प्लिट इट इनटू टू लाइंस में आ गया. नाउ इट इज़ अ लिटिल बिगर, तो हम इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं टिल हेयर, ताकि हमारा रेक्टेंगल रूल भी फॉलो हो जाए. द रूल्स पार्टिसिपेशन हैव टू फॉलो. नहीं देखें, रूल्स ठीक है, हम डिज़ाइन में ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपने ना अपने डिज़ाइन के अंदर टू मच टेक्स्ट भी नहीं यूज़ करना, क्योंकि इट विल जस्ट रूइन योर डिज़ाइन. ऑलवेज की ट्राई टू कीप द टेक्स्ट एज लो एज पॉसिबल, और अगर आपको लगता है कि आपका टेक्स्ट बहुत ज़्यादा है, जस्ट स्टार्ट विद अनदर ओरिएंटेशन. जो आपको ये टेक्स्ट मिलता है ना, आपको कभी भी डिज़ाइन के दरमियान टेक्स्ट नहीं मिलता, आपको डिज़ाइन से पहले टेक्स्ट मिलता है. अब ये टेक्स्ट मुझे मिला हुआ था, मुझे पता था मैंने थोड़ा सा टेक्स्ट ऐड करना है, इसीलिए मैंने पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन यूज़ की है. और पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन में मैंने डिज़ाइन ज़्यादा एलिमेंट्स ज़्यादा यूज़ किए, और टेक्स्ट को मुझे पता था मेरे पर टेक्स्ट कम है, तो इसलिए मैं पोर्ट्रेट उस पर जा रहा हूँ. अगर मेरे पर टेक्स्ट बहुत ज़्यादा होता, मैंने रूल्स भी ऐड करने होते हैं, मैंने पिक्चर्स भी ऐड करनी होती, मैंने बहुत सारी चीज़ें ऐड करनी होती, तो आई वुड हैव गॉन फॉर अ लैंडस्केप ओरिएंटेशन. आर यू गेटिंग मी 1, 2, 3? अच्छा, अब ये जो चीज़ है ये मुझे बहुत डल डल लग रही है, कि मतलब बहुत खाली खाली लग रही है. यस ओके गुड. अब इसके लिए एक नई चीज़ ये कर सकते, इसके अंदर बैरी यूनिवर्सिटी का लोगो नहीं डालेंगे? डहरिया का लोगो हम नहीं डालेंगे, हम इवेंट्स क्लब का डालेंगे, क्योंकि हम इवेंट्स क्लब, ये इवेंट्स क्लब का होगा ना, क्योंकि इन हाउस है ना. जब हम, अब इसमें भी एक चीज़ है, अब अगर आप यूनिवर्सिटी के अंदर कंडक्ट करवा रहे हो ना, तो ऑब्वियस सी चीज़ है कि यूनिवर्सिटी का सबको पता है, तो आप सिर्फ क्लब का लोगो यूज़ करोगे. लेकिन अगर आपका कोई नेशनल या इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन है जिसमें आपने क्लब, जिसमें आपने यूनिवर्सिटी का लोगो भी यूज़ करना है, तो आपने वहाँ पर यूनिवर्सिटी के लोगों को प्रायोरिटी देनी है, वहाँ पर वो यूज़ करना है, और क्लब का आपने यूज़ करना है, लेकिन एट अ डिफरेंट पोजीशन, क्योंकि लोगों की पोजीशंस होती हैं. जो आपने सुपीरियर, जिसको सुपीरियरिटी देनी है, उसको आपने वो करना है, प्रोमिनेंट करना है, और जिसको आपने इन्फीरियोरिटी देनी है, उसको थोड़ा सा आपने लो पे रखना है. डू यू गेट मी? अच्छा, सारी खाली खाली लग रही है, और ये वाला कलर हमने एक ही दफ़ा यूज़ किया हुआ है, तो लेट्स जस्ट प्ले विद दिस कलर. ओके यस, लेट्स जस्ट प्ले विद दिस कलर. पुट सबमिशन वाला टेक्स्ट अ लिटल लोअर. यस वी विल वर्क, हम इस के साथ पोजीशनिंग के साथ थोड़ा खेलते हैं, लेकिन पहले डिज़ाइन कर लें, डिज़ाइन पहले डिज़ाइन कर लेते हैं, फिर थोड़ा सारे पोजीशनिंग के साथ खेलते हैं. अच्छा, व्हाट वन थिंग इज़ व्हाट आई लाइक टू डू इज़ पुट अ राउंडेड रेक्टेंगल. तो अभी हम वही करेंगे, एक राउंडेड रेक्टेंगल बना लेते हैं. किस कलर का बनाएंगे वो, हम इस कलर का बनाएंगे, क्योंकि हमने ये वाला कलर यूज़ कर दिया है. एंड पंजाब भाई ये आ गया, एंड इसको हम इसके नीचे कर देते हैं, सबमिशंस से ही हो गया. अच्छा, अब इसके अंदर ना, ये टेक्स्ट के अंदर स्पेस बहुत कम है, तो वापस हम करेक्टर टू इनपुट सबमिशन वाला टेक्स्ट अ लिटिल लोअर. अब हम इसके दरमियान का साइज़ इंक्रीज़ कर, अब यहाँ पे आप ये जाएंगे, ये जो ऑटो होगा इससे थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लें जितना आपको ज़रूरत है. ट्रांसपेरेंसी यस नज़र नहीं आ रहा, वी विल चेंज कलर्स. आई एम थिंकिंग, मुझे जब मैं ये चीज़ यूज़ करता हूँ ना, राउंडेड रेक्टेंगल्स, आई ट्राई कि मेरा टेक्स्ट का जो कलर है वो बैकग्राउंड कलर जैसा हो, ताकि चीज़ समझ रहे हो शशका है. तो इसको हम डुप्लीकेट कर देते हैं. अच्छा, अब डुप्लीकेट कैसे करना है वो भी बताना पड़ेगा आपको. क्लिक ऑन द थिंग दैट यू वांट टू डुप्लीकेट, होल्ड ऑल्ट एंड जस्ट ड्रैग इट. अच्छा, ये जो टेक्स्ट होगा डुप्लीकेट, एंड जस्ट ड्रैग इट. ठीक है, एंड आपने पहले अपना माउस का बटन छोड़ना है, और फिर ऑल्ट का बटन छोड़ना है, क्योंकि अगर आप पहले ऑल्ट छोड़ दोगे तो वो डुप्लीकेट नहीं होगा.
अनदर थिंग अनदर हॉट की टू डुप्लीकेट इज यहाँ पर जाएँ लेयर्स में और कंट्रोल जे दबा दें, डुप्लीकेट होगी आपकी लेयर, ठीक है। तो ये मैं डुप्लीकेट को डिलीट कर देता हूँ। ओके, और अब ये वाली जो लेयर्स है ना रेक्टेंगल्स की, वी विल साइज इट डाउन टू द साइज ऑफ द टेक्स्ट दैट दे आर फॉलोइंग। ये आ गई कंट्रोल टी। मैंने आपको पहले बताया था कि अगर हम आल्ट दबा के करेंगे तो सेंटर में आएगा, लेकिन अगर हम आल्ट नहीं दबाएंगे तो वो एक डायमेंशन में आएगा। अब यहाँ पे वो उसी तरफ छोटा हो रहा है, लेकिन हमने छोटा नहीं करना, हमने सिर्फ इसको इस तरफ करना है। तो अभी हम शिफ्ट प्रेस करेंगे और साथ में अभी ये देख लें और कोई भी एलिमेंट या और कोई भी पॉइंट उसका स्केल डाउन नहीं हो रहा एक्सेप्ट फॉर द पॉइंट दैट आई एम स्केलिंग डाउन, ठीक है। स्केल डाउन किया एंड क्या आ गया, और हमारे पास टाइम ख़त्म होता जा रहा है और ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट होने वाला है और हो चुका है ऑलमोस्ट। अब इसमें एक चीज़ मतलब अब यहाँ पे आपको ये बेहतर लग रहा है, मुझे तो काफ़ी अच्छा बेहतर लग रहा है। एक चीज़ ये कि आप जो बैकग्राउंड है ना हमेशा इसको लॉक कर लेना, जो कलर है इसको क्लिक किया और ये लॉक कर दिया, ठीक है। तो अब मतलब आप कुछ भी करेंगे तो आपका बैकग्राउंड नहीं मूव होगा, जो चीज़ आपको यूज़ नहीं करनी तो उसको लॉक कर लिया करें, ठीक है। साथ साथ सेव करते हैं। अब एक चीज़ है जो मुझे मतलब खाई जा रही है कि ये बहुत ज़्यादा खाली लग रहा है, वी विल जस्ट, इसके लिए हम दोबारा गूगल पे चलते हैं और थोड़ा सा अपनी स्पीड को तेज़ करते हैं और यहाँ पे सर्च करते हैं डेडलाइन। अब डेडलाइन के लिए हम एलिमेंट्स ट्राई आउट कर सकते हैं, यहाँ पे हमारे बहुत सारे हैं। वी विल अगेन गो टू द कलर एंड ट्रांसपेरेंट और यार ओके यार मैंने स्टॉप वॉच इज हेयर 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 लाइक दिस स्टॉप वॉच ओवर हेयर सेव एज। आपकी बैटरी, मैं लैपटॉप की बैटरी भी थोड़ी रहेगी। ओके सेव डेडलाइन, ओके ओपन फाइल, ओपन योर फोल्डर, where is the watch yeah watch open। I'm sorry if I'm speeding up right now but time thoda hai aur aap logon ne roze bhi rakhne hain, I mean roza iftar bhi karna hai, to maazrat jisko thoda chhota kar lete hain। ab jaise ab aapko pata chal gaya hoga cheez kaise banani, to main thoda sa apna process ko speed up kar deta hu aur iska color change karte hain। color hum iska orange rakh lete hain jo humne already rakha hua hai। color overlay Let's just take it down. Okay. V and I think I just a little bit and thoda sa idhar. Okay, control zero. अच्छा आप control zero, अगर आप zoom in हुए हो control zero दबाओगे तो आप full frame पे आ जाओगे। And put this time bomb over here and I will put it below the 3 days ताकि 3 days को cover ना करे। This good। अब हमने एक चीज़ और ऐड करनी है जो हमारी मिसिंग है, वो हमने ऐड करना है इवेंट्स क्लब का लोगो। बाकी चीज़ें खैर है हम ऐड कर लेंगे, इसमें अब और कुछ नहीं रह गया। मैं साथ साथ अपना चार्जर कहीं से पकड़ के लाता हूँ, मैं चार्जर भाई छोड़ा हूँ यार। ओपन, अरे भैया इतना सन्नाटा क्यों है, कोई कुछ बोल नहीं रहा। मेरे को लागत है कि सारे सारों को सांप सूं गया है भैया। इसकी स्केल डाउन करते हैं। अरे समझ आ रही है नहीं आ रही है? अच्छा लोगो हम मोस्टली प्लेस करते हैं राइट साइड पे या अभी अभी दियो माफ़ करना जज्बात में इधर उधर निकल जाता हूँ। तो इफ्तार का टाइम करीब आ गया है ना सर? यस बस बंद कर रहे हैं, थोड़ा सा ही कर रहे हैं। ये लोगों को हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं, यस यूज़ कर सकते हैं, बुरा नहीं लग रहा। वी कैन ऑल्सो, अगर हम इस चांद को छुपा दें बादलों में तो क्या होगा? बुरा तो नहीं लग रहा लेकिन एक रमज़ान का एलिमेंट गायब हो जाएगा। क्या कहते हैं, चांद को बादलों में छुपा दें या फिर इसको राइट साइड पर रखें? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी भाई जल्दी बताओ। राइट पे कैसे रहेगा मकान जी? अगर बॉटम पे लेफ्ट कॉर्नर में रखें
बॉटम पे नहीं रख सकते क्योंकि लोगोज ना कभी भी लोगोज हम बॉटम पे नहीं रखते, लोगोज हमेशा हमें टॉप पे रखने चाहिए क्योंकि आपका लोगो हमेशा प्रोमिनेंट होना चाहिए। लोगो लोअर लेफ्ट पे लगा दो, लेफ्ट पे लोअर पे ना देखें लोअर पे आप लोगोज बहुत कम यूज़ करें, हमेशा कोशिश करें कि आप लोगोज को अपने टॉप पे रखें। हम बॉटम पे भी यूज़ करते हैं नो डाउट, लेकिन अब जैसे कि हमारे इस लोगो की ओरिएंटेशन सर्कल में है तो हम इसको टॉप पे रख लेते हैं। अगर ये होता हमारे पास रेक्टेंगल में तो हम इसको यहाँ पे इस रेक्टेंगल रूल के साथ फिट कर देते तो वो अच्छा भी लगता। अब ये देखें यहाँ पे मैं इसको प्लेस करूँगा ना तो एटलीस्ट बुरा नहीं लग रहा, आई एग्री कि बुरा नहीं लग रहा, लेकिन ये अच्छा मतलब उस तरह मज़ा भी नहीं आएगा कि यार क्या ऊपर से पढ़ते पढ़ते ये लोगो आ गया। यहाँ पे लोगो आई थिंक यहाँ पे भी ठीक लगेगा, आई बिलीव चांद वाली जगह पे, चांद का मतलब छुपा दें, लोगो को लोअर लेफ्ट पे लगा दो, कैमरे के ऊपर स्पिरिट को रमदान के साथ, बॉटम पे ज़्यादा अच्छा लग रहा है वैसे, बॉटम पे लगा देते हैं, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है, बॉटम पे आ गया जी। अच्छा बॉटम पे जैसे में हमने एक और चीज़ भी ऐड करनी थी ना, पर चलें वो हम ऐड ना भी करें तो भी ठीक है। व्हाट अबाउट द क्लिप आर्ट? क्लिप आर्ट इज आई थिंक लुकिंग गुड, आई डोंट थिंक क्लिप आर्ट को छेड़ने की ज़रूरत है। ओके एक सेकेंड, जस्ट गिव मी अ सेकेंड, छोटा सा सेकेंड, मैं चार्जर पकड़ लूँ लैपटॉप का। अच्छा हमारा डिज़ाइन कंप्लीट है तो उसका जो फाइनल हमारा स्टेज होगा वी विल जस्ट प्रेस कंट्रोल शिफ्ट एस एंड गो ओवर हियर एंड सेलेक्ट द जेपैक। जेपैक में आपका थोड़ा सा साइज कम आएगा, मोस्टली हम जेपैक में ही अपलोड करते हैं डाउनलोड करते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन चाहिए तो आपने PNG में रखना है, बट आई वुड सजेस्ट कि आप जेपैक में रखें। एंड डेस्कटॉप रमदान, स्पिरिट ऑफ रमदान एंड अल्लाह, दिस मीन ट्राई टू पुट लोगो ऑन टॉप ऑफ के। अच्छा अच्छा क्लिप आर्ट के ऊपर स्टफिंग नहीं हो जाएगी इफ वी वांटेड टू चेंज फ्रॉम पोर्ट्रेट टू लैंडस्केप? या क्वेश्चन पोर्ट्रेट टू लैंडस्केप, उसके लिए आपको फाइल अगर हाँ अब देखें यहाँ हो जाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम कि आपका क्लाइंट या आपके हायरार्की में से कोई क्या जाता है कि भाई मुझे आपका ये जो डिज़ाइन है आप इसको पोर्ट्रेट में कर दें या लैंडस्केप में कर दें या पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में कर दें या लैंडस्केप से पोर्ट्रेट कर दें, तो आपको इसमें घबराना कोई नहीं है, न्यू में जाना है, यहाँ पे जो आपने सेलेक्ट किया था उसको लैंडस्केप अपना फॉर्मेट डालें, जो जो आपने वहाँ पे एलिमेंट्स यूज़ किए हैं ना। नो अच्छा जो जो एलिमेंट आपने यहाँ पे यूज़ किए हैं वो एलिमेंट्स आपने यहाँ पे लाके ड्रैग एंड ड्रॉप करने हैं और उनको उस डिज़ाइन के हिसाब से सेट करने हैं, बिकॉज देर इज़ नो इजी वे टू से दिस बट यू वुड हैव टू वर्क योर वे थ्रू इट। अब यहाँ पे आ गए आप और बस और इन चीज़ों को आपने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है जैसे हम और अपने डिज़ाइन को सेव करना है, समझ रहे हैं, और इस डिज़ाइन को आपने कैसे पोर्ट्रेट फॉर्म में बनाया, ठीक है। 0253 आई होप आपको समझ आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं ज़्यादा इस चीज़ में भी अब डिटेल में नहीं जाना चाहूँगा क्योंकि बस टाइम भी बहुत थोड़ा है एंड 6 बज गए हैं, वी विल जस्ट रैप थिंग्स अप। यस थैंक यू एंड I will give the stage to Alize and I hope that you liked what you heard and I hope you learned something from here and dobara inshallah agar aapka response acha raha to hum dobara workshop
करवा देंगे एक अच्छे। और अरमान यार ये तो हमारे पास सारे डिजाइनर ही बैठे हुए हैं, इन्होंने ही डिजाइन करके दिए हमें। यस मैं भी वही देख रहा था, पता नहीं है हाँ इनको पता नहीं, ये डिजाइनर है लेकिन इनको पता नहीं है, तुम डिजाइनर हो लेकिन तुमको पता नहीं है। वेल डन गाइस यार, किसी और डोमेन में, तो ऑल ऑफ यू आर एनकरेज्ड टू जॉइन एंड अपने सजेशंस भी लाजमी दें, लाजमी शेयर करें, व्हाट डू यू वांट अस टू कम अप विद नेक्स्ट टाइम, तो वी विल डेफिनेटली डू दैट। एंड यस पीपल आर, और अपनी दुआ में जरूर याद रखिएगा रमजान की नमाज के बाद, और हम सबको दुआ में याद रखिएगा, रमजान का महीना है। अनम्यूट कर तो इन्हें, अब ये बोल सकते हैं। I think अनम्यूट कर देना चाहिए। हाँ अब अनम्यूट कर दें। And I would really love their questions, अगर इनके पास कोई क्वेश्चन होंगे ग्रुप में भी, ये हाँ बस ये कर सकते हैं। हाँ वो 10 मिनट का वो रख लेते हैं, 10 मिनट के बाद फिर हम रैप अप करेंगे इंशाल्लाह। या एंड I would encourage कि आप लोग अपने आइडियाज उस ग्रुप में भी शेयर करो, लाइक इफ यू वांट अस टू डू some other workshop, वो तो हम वो group dissolve नहीं करेंगे, you guys can stay there and stay updated with us, keep us updated. और हम भी आपकी तरह students हैं, बस we tried our best कि हम आपको अपनी जो भी knowledge है वो share कर ले, और मकान did his best और he did it really well. No doubt. Hello, assalam alaikum. थैंक यू वेरी मच फॉर एवरी वन, तो काफ़ी अच्छा सेशन रहा ये वर्कशॉप रही। मैं एक सजेशन करनी कि आप, मैं बिजनेस डिपार्टमेंट से हूँ, तो इसमें अगर आप कुछ सी एस से है तो उससे रिलेटेड अगर आप कुछ वर्कशॉप अरेंज कर सकते, लाइक जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लाइक पाइथन होगी, आर होगी, जावास्क्रिप्ट होगी, से रिलेटेड कुछ। एग्जैक्टली मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, मैं खुद भी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, उसका भी करेंगे ज़रूर। हम डिफरेंट अभी सोच रहे हैं, ये तो हमारा सिर्फ स्टार्ट था, तो अभी पहला वर्कशॉप था हमारा, तो अभी एक्सपीरियंस होते होते हम इंशाल्लाह आगे भी जाएंगे। एंड इवेंट्स सब इज ऑलवेज कमिंग अप विद डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज प्लेटफॉर्म्स, आपके आइडियाज हमेशा इनकरेज किए जाएंगे, आप पुट इन करें अपनी एफर्ट, हमारे साथ शेयर करें, एंड वी आर ऑलवेज देयर, तो इवेंट्स क्लब इज ऑलवेज देयर। एग्जैक्टली, और इंट्रोडक्टरी लेवल हम इंशाल्लाह और भी वर्कशॉप्स करेंगे, जो बिल्कुल बहुत बिल्कुल जो स्टार्ट लेना चाहे उनको स्टार्ट लेने में हम हेल्प करेंगे ज़रूर, चाहे वो कंटेंट राइटिंग में, कंटेंट राइटिंग में अगर हम इंशाल्लाह करेंगे तो उसके लिए तो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड, मैं भी कुछ सीखूं वहां पे, तो वही है, ग्रेट, आई एम एक्साइटेड फॉर दैट। सम ऑफ देम आर आस्किंग कि हाउ टू बी पार्ट ऑफ इवेंट्स क्लब, यू गाइस कैन अप्लाई, अब हमारी रजिस्ट्रेशंस ओपन होंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट सेमेस्टर, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, यू कैन जॉइन। अभी आप लोग किसी क्लब में हैं ऑलरेडी? यार इन्हें अनम्यूट कर दो। अब्दुल्ला, अच्छा इवेंट्स क्लब की जब रजिस्ट्रेशंस ओपन होंगी तो यू कैन अप्लाई, और अगर ऑन कैंपस हुआ तो आप ऑन कैंपस अप्लाई कर सकते हैं, और अगर ऑनलाइन हुआ तो हम ऑनलाइन लिंक्स वगैरह शेयर करते हैं, हम स्टोरीज पे लगाते हैं, हम इंस्टाग्राम पेज हमारा फॉलो करें, उसको फेसबुक पेज हमारा लाइक करें, काइंडली शेयर द लिंक्स अलीजा। यस यस आई विल, यू गाइस विल कीप ऑन गेटिंग ऑल द अपडेट्स हमारे सोशल मीडिया हैंडल से जो भी कुछ होता है, एंड डिस्पाइट द फैक्ट दैट यू आर पार्ट ऑफ इवेंट्स क्लब और नॉट, आप किसी और क्लब के, आप यूनिवर्सिटी का पार्ट हैं, यू गाइस ऑल ऑफ यू आर इनकरेज टू पार्टिसिपेट, हम जो भी कुछ कराते हैं बिकॉज हमारी मार्केटिंग एंड हर जगह ही वी पब्लिसाइज इट, तो ऑल ऑफ यू आर इनकरेज्ड, और हमारे आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करें, फिर वहां पे आपको अपडेट्स मिलती रहेंगे कि रजिस्ट्रेशन, मैं उस ग्रुप में शेयर कर दूंगी लिंक्स, तो काइंडली डू फॉलो एंड आप लोगों को सब अपडेट्स मिलेंगी इंशाल्लाह। बाकी आई थिंक लेट्स कॉल इट अ डे, इट वाज अ रियली नाइस सेशन, अब इफ्तारी के टाइम भी करीब आ रहा है एंड अब्दुल्ला आई गेस गायब हैं, तो अनफॉर्चूनेटली यू गाइस कैन नॉट बी अनम्यूटेड नाउ। नहीं नहीं अब्दुल्ला, अच्छा अब्दुल्ला इधर ही है, ओके।
ठीक है बस फिर बेस्ट आई कैन अनम्यूट देम इफ यू वांट आई कैन अनम्यूट ऑल ऑफ देम इफ यू गाइस वांट टू ऐड एनीथिंग एल्स समबडी एल्स तो बात कर सकते हैं आप यू ऑल या यू ऑल कैन स्पीक नाउ अदरवाइज प्लीज बट प्लीज वन वन बट प्लीज वन बाय वन ये यहाँ पे अभी भी वही रूल लेके चल रहे हैं जो क्लास में टीचर बोलता रहता है बोल लो बेटा बोल लो एंड नोबडी स्पीकिंग खैर अभी हम से बदले लेंगे खैर आई थिंक अब कोई नहीं किसी के पास कुछ नहीं है बोलने के लिए बट वी ऑलरेडी हैव डन अ लॉट सबकी एनर्जी वैसे ही अप डाउन हो गई है बट एग्जैक्टली चलो इट वाज रियली नाइस आई लव्ड इट और इंशाल्लाह आगे भी हम करते रहेंगे जस्ट कीप supporting us or follow our page following or follow everything yes. exactly chalo allah hafiz okay allah hafiz everyone it was really nice having you all allah hafiz everyone thank you very much thank you so much allah hafiz